So we have already resolved that issue. Now we come to our next topic, vague and cryptic information. This is only for your main examination. Just write it down. We already know what is this. When a vague information has been received, cryptic information has been received, like a telephone call where the information is not very clear. So the police receives a vague information about commission of rape of a girl by somebody. Police reaches the village, question the girl. She disclosed that she was raped. This is wrong spelling. She was raped, not taped, right? So a vague information was received by a police officer, right? It was a cryptic information that a girl was allegedly raped in a village. So the police officer went into that village for inquiry, reached the girl's house, and then the girl disclosed that she was raped, right? Thereupon, the girl gave elaborate statement, which was recorded by the police. So an elaborate statement was given by the girl. She described the whole incident and named the accused persons also. Now, the question is whether this statement recorded by the police was a statement recorded during investigation. If yes, then it is not an FIR. It cannot be FIR. If no, then it can be FIR. Right. So the question is that when the police launches an inquiry upon receiving a vague message, vague, because law and order is its jurisdiction. And when any call comes, and sometimes even a hoax call comes, it can be a hoax call also that there is a bomb at the airport. It may be a hoax call also. But this is a very vague information. So where a police officer receives vague information, what should the police officer do? Should he wait for a complainant to come over? Should he wait for someone to come down to the police station and give a detailed report? Right. It is a sensitive matter. So the police officer may himself go for some inquiry. Right. So what the police officer has done here in this example is just a preliminary inquiry, or just an inquiry upon receipt of vague message. So this statement cannot be said to be the statement recorded during investigation. You getting my point? Aap nahi keh sakte ki this was the statement recorded during investigation. The investigation is launched on the basis of a detailed report. Right, not the minutest detail should be there. It shouldn't be an encyclopedia of the events, but at least it should have the basic information. Right, so where there is no basic information, how can we say that investigation was initiated, investigation was launched? Right, so ab question hai aapke samne, a question frame kiya humne. Maine aapse kaha tha na questions karenge kuch, ye case based question hai. अब ये तीन स्टेटमेंट्स आपने देखे ऊपर 1, 2, 3. सवाल है वेदर द स्टेटमेंट रिकॉर्डेड बाय द पुलिस शुड बी कंसिडर्ड एज अ स्टेटमेंट अंडर सेक्शन 161 और एफआईआर. इसे आप सेक्शन 161 का स्टेटमेंट कहेंगे, यानी स्टेटमेंट टेकन ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन. और 161 में जो हम एग्जामिन करते हैं विटनेसेस को, यानी पुलिस विटनेस को एग्जामिन करता है, और पुलिस ऑफिसर, और इस पर्पस के लिए वो सेक्शन 160 के पार का भी इस्तेमाल कर सकता है. वो बुला भी सकता है बाय रिटन ऑर्डर. एक पुलिस ऑफिसर को वो बुला सकता है बाय, सॉरी, विटनेसेस को वो बुला सकता है बाय रिटन ऑर्डर. ठीक है, राइट. तो इसे क्या समझें?
या नहीं तो वो खुद भी जा सकता है विटनेस के पास, स्पेशली इन रेप केसेस वो खुद ही चला जाता है वेयर एवर द रेसिडेंस ऑफ द रेप विक्टिम इज। तो क्या समझे कि ये 161 का स्टेटमेंट है जो ऊपर कहानी आपको अभी मैंने सुनाई, राइट? तो आंसर है कि जब वेग इंफॉर्मेशन हो और तब जब पुलिस वाले स्पॉट पर पहुंचते हो तो उसे इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग नहीं कहेंगे, राइट? तो आंसर है हमारे सामने सिंस द पुलिस, आगे बढ़ूं, सिंस द पुलिस एक्टेड अपॉन अ वेग इंफॉर्मेशन, उसके बाद क्वेश्चन द गर्ल, इट मस्ट बी कंसिडर्ड एज प्रिलिमिनरी इंक्वायरी, राइट? आई भी लिख सकते हैं यहां इंक्वायरी, खुद सुप्रीम कोर्ट ने इसे इंक्वायरी बोला है, राइट? लेकिन यहां पर इंक्वायरी जनरल यूसेज में है, वो वाली इंक्वायरी नहीं जो हम बहुत अच्छे से पढ़ चुके। सो विच वॉज कंडक्टेड फॉर द लिमिटेड पर्पज ऑफ वेरीफाइंग द इंफॉर्मेशन, गॉट इट? वेग इंफॉर्मेशन आई, राइट? किसी से उड़ता उड़ता कुछ पता चला, तो जाहिर सी बात है लॉ एंड ऑर्डर भी पुलिस का डिपार्टमेंट है, इसने सोचा कि अगर ऐसी कोई बात हुई है, वारदात हुई है, तो हमें पता करना चाहिए। तो जहां से इसने सुना अब उसको वेरीफाई करने जा रहा है कि जो खबर मुझे मिली थी वो सही भी थी कि नहीं थी, सही होगी तो फिर हम आगे देखते हैं। तो अभी तो वो सिर्फ उस वेग इंफॉर्मेशन की वेरिफिकेशन के लिए गया है, राइट? तो इस ऊपर एग्जाम्पल में जो आपने पढ़ा कि द पुलिस प्रोसीडेड टू द विलेज एंड क्वेश्चन द गर्ल, दिस वॉज जस्ट ए प्रिलिमिनरी इंक्वायरी फॉर द लिमिटेड पर्पस ऑफ वेरीफाइंग द इंफॉर्मेशन, देयरफोर द स्टेटमेंट टेकन ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, राइट? इट इज नॉट ए स्टेटमेंट टेकन ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, ठीक है, कैपिटल में लिख दिया मैंने। इसीलिए इस कथन को आप अन्वेषण के दौरान लिया गया कथन नहीं कहेंगे। दिस स्टेटमेंट इज नॉट ए स्टेटमेंट रिकॉर्डेड ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, इट वॉज जस्ट अ प्रिलिमिनरी इंक्वायरी फॉर द पर्पस ऑफ वेरिफिकेशन ऑफ द वेग इंफॉर्मेशन रिसीव्ड, राइट? सो इट मस्ट बी टेकन एज FIR। तो इसके लिए पहला स्टेटमेंट गर्ल का है, फर्स्ट इंफॉर्मेंट वही हुई, सो इट इज एन FIR। केस आपके सामने पैरेंथेसिस ब्रैकेट्स में देख लीजिए, केस का नाम है मेकल राज रेड्डी, राजी रेड्डी वर्सेस स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश 2002, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का जजमेंट है, साइटेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, यू जस्ट नो द आंसर। केस याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, सो ऑलवेज वेल एंड गुड। लिख लिया, शैल वी मूव फॉरवर्ड? आगे हमारे पास क्वेश्चन है, ये सारे केस बेस्ड क्वेश्चंस आपको दे रहा हूं मैं, इसमें मैं आपको एक नैरेटिव देता हूं कुछ पॉइंट्स में, फिर उसके बेसिस पे क्वेश्चन है, राइट? तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इंफॉर्मेशन ऑफ मर्डर वाज रिसीव्ड बाय द पुलिस, द इंफॉर्मेशन कंटेन्ड द ब्रॉड डिटेल्स ऑफ द क्राइम, तो क्राइम के ब्रॉड डिटेल्स थे उसमें, कब हुआ, कैसे हुआ, एक्यूज्ड का भी नाम रहा होगा, राइट? लेकिन पुलिस वाले ने FIR रजिस्टर किया नहीं, ब्रॉड डिटेल्स थे तो आप इसे वेग नहीं कह सकते, दिस वॉजंट अ वेग इंफॉर्मेशन बिकॉज इट कंटेन्ड द ब्रॉड डिटेल्स, राइट? बट स्टिल द FIR वॉजंट रजिस्टर्ड। लेकिन सर्किल इंस्पेक्टर को लगा कि थोड़ा देखना चाहिए क्या है, सो द सर्किल इंस्पेक्टर प्रोसीडेड टू द प्लेस ऑफ अकरेंस without making entries in the police records, so he made no entry in the police records. नियम क्या है, section 154 क्या expect करता है कि अगर आप FIR कर रहे हैं तो उसे book में डालें, book में entry करने की requirement थी, कोई entry नहीं की, right? और अनौपचारिक तरीके से informally चला गया कि थोड़ा investigation करके आता हूं, right? कोई वेग इंफॉर्मेशन नहीं थी यहां पर, देर वॉज नो वेग इंफॉर्मेशन, द ब्रॉड डिटेल्स वर ऑलरेडी कम्युनिकेटेड, राइट? बट स्टिल FIR वॉजंट रजिस्टर्ड, नो एंट्री वॉज मेड इन द बुक्स एंड ही प्रोसीडेड इनफॉर्मली। तो उसके बाद क्या होता है, देयर आफ्टर रिटन रिपोर्ट फ्रॉम द कंप्लेनेंट वॉज रिसीव्ड बाई द इंस्पेक्टर। अब
ये वो कर चुका शुरू जब इनफॉर्मली ही, तब एक कंप्लेनेंट आता है इसके पास और कंप्लेनेंट एक पूरा डिटेल्ड रिपोर्ट इसे देता है। तो रिटन रिपोर्ट कंप्लेनेंट ने दिया इंस्पेक्टर को। अब इस रिटन रिपोर्ट को एफआईआर माने कि ना माने, वेदर दिस रिटन रिपोर्ट बाय द कंप्लेनेंट शुड बी कंसिडर्ड एज एफआईआर और नॉट, इट्स अ टेक्निकल क्वेश्चन। अब तक इतना समझ चुके हो ना, एफआईआर तो नहीं माना जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि समय के हिसाब से अगर देखा जाए, इसने एंट्री करी हो या ना करी हो, लेकिन जो पहली रिपोर्ट थी, फर्स्ट टाइम जो इसके पास रिपोर्ट आया था, उसमें ब्रॉड डिटेल्स थे ना, तो फर्स्ट इन टाइम तो वही रहेगा ना फिर, राइट? फर्स्ट इन टाइम तो वही रहेगा ना, वो वेग इंफॉर्मेशन नहीं था। गौर करें आप क्वेश्चन में क्या लिखा है एग्जामिनर ने, ब्रॉड डिटेल्स थे, राइट? तो इन्वेस्टिगेशन तो उसी के बेसिस पर लॉन्च हो जाना चाहिए था, इन्वेस्टिगेशन शुड हैव बीन लॉन्च्ड ऑन दैट बेसिस ओनली, राइट? अब पुलिस वाले ने यहां पर इररेगुलरिटी करी, बुक्स में एंट्री नहीं करी, इसीलिए जब वो इन्वेस्टिगेशन करने के लिए निकला, उसे इनफॉर्मल ही कहेंगे। इनफॉर्मल इसलिए कि बुक्स में नहीं एंट्री थी, बट स्टिल इट इज इन्वेस्टिगेशन। देयरफॉर व्हेन द कंप्लेनेंट गेव अ रिटन रिपोर्ट टू द इंस्पेक्टर, राइट, इट वॉज नॉट द फर्स्ट वन, इट वॉज द सेकेंड वन, इट वॉज लेटर इन पॉइंट ऑफ टाइम, एंड हेंस इट शुडंट बी कंसिडर्ड एज एफआईआर, इट शुड रादर बी कंसिडर्ड एज अ स्टेटमेंट रिकॉर्डेड ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, राइट? आप इसे क्या कहेंगे, अ स्टेटमेंट रिकॉर्डेड ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन। तो आंसर है आपके सामने, द रिटन रिपोर्ट वॉज रिसीव ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन, राइट? सो इट विल बी हिट बाई 162 क्योंकि साइंड है, रिटन रिपोर्ट दिया है जब कंप्लेनेंट ने साइन करके दे दिया, तो स्टेटमेंट ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन है लेकिन साइंड है, तो ऑब्वियसली द मिसचीफ ऑफ सेक्शन 162 विल हिट इट, राइट? 162 अनऑफिशियली हम कई बार देख चुके, अब ऑफिशियली पढ़ेंगे तो और मजा आएगा। एनीवेज, तो आंसर मिल गया आपको, मैंने नीचे नोट भी दे दिया है, देयर इज अ नोट आल्सो। इफ अ वेग इंफॉर्मेशन अबाउट मर्डर ऑफ एनी क्राइम विदाउट मेंशनिंग द नेम्स ऑफ आइदर द विक्टिम और द अक्यूज्ड इज रिसीव्ड बाय द पुलिस फ्रॉम अ पर्सन हुज वेयर अबाउट्स इज अननोन, देन सच इंफॉर्मेशन कैनॉट बी ट्रीटेड एज एफआईआर। फिर से एक एग्जाम्पल दिया मैंने आपको वेग इंफॉर्मेशन का, आया है इंफॉर्मेशन किसी मर्डर का, लेकिन न विक्टिम का नाम, न एक्यूज का नाम, न प्रॉपरली कोई डिस्क्रिप्शन, बस एक छोटा सा मैसेज टेलीफोन पे कि मर्डर हुआ है, राइट? तो इसे आप ब्रॉड डिटेल्स कहां है, इसमें है ब्रॉड डिटेल्स। तो इसलिए अब जब पुलिस वाले निकलेंगे स्पॉट पर, राइट, और वहां से जो रिपोर्ट लेकर आएंगे वो एफआईआर हो सकता है, ये जो भी वेग इंफॉर्मेशन आया वो एफआईआर नहीं, राइट? और जिसने इंफॉर्मेशन दी वो भी एनोनिमस कॉल, उसके भी वेयर अबाउट्स अननोन, वेगनेस की तो हद हो गई, इट्स एक्सट्रीम वेगनेस नाउ। तो जाहिर सी बात है कि इन ऑर्डर टू वेरीफाई दिस इंफॉर्मेशन, पहले तो कॉग्नाइजेबल ऑफेंस हुआ कि नहीं हुआ वो तो बात की बात है, किसने किया कैसे किया ये सब तो बात की बात है, फर्स्ट ऑफ ऑल द इंफॉर्मेशन नीड्स टू बी वेरीफाइड, राइट? सो द पुलिस प्रोसीडेड on the basis of vague information for the purpose of verification of the information as to whether it is hoax call or whether there is some merit in this. And then when a detailed report was received by the police, either on the spot, maybe some witness recounted the whole story to the police, then this report may be taken as FIR, whichever is the first in time. Broad details jis dastavej mein aa jaye pehli baar wahi first information report hota hai. राइट? तो इस प्रिलिमिनरी इंक्वायरी के दौरान जिसके मुख से पहले ब्रॉड डिटेल्स निकल गए वही हो गया फर्स्ट इंफॉर्मेंट, और उसने जो कंटेंट
अपने मुख से बोला है वही हो गया फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, राइट। एग्जाम्पल है आपके सामने नीचे, सपोज अ क्रिप्टिक टेलीफोनिक मैसेज ऑफ मर्डर इज रिसीव्ड बाय द पुलिस, द पुलिस ऑफिसर वॉज अबाउट टू प्रोसीड टू द प्लेस ऑफ अकरेंस, अबाउट टू, अभी निकला ही नहीं था, क्रिप्टिक मैसेज आया था, तो अभी तो यह पता करना था कि यह मैसेज सही है कि नहीं है, वेरीफाई करना था, वेरीफाई करने के लिए निकलने ही वाला था पुलिस ऑफिसर कि तभी एन आई विटनेस अपीयर्ड एट द पुलिस स्टेशन एंड गेव अ रिटन वर्जन ऑफ द इंसिडेंट। एक आई विटनेस आया और उसने एक लिखित वर्जन दिया उस घटना का। ये जो रिटन वर्जन है इसे एफआईआर मान सकते हो। लेकिन अगर वही पुलिस ऑफिसर जा चुका होता और वहां से जो किसी से रिपोर्ट लेके आता, फिर आई विटनेस आता, तो आई विटनेस अब दूसरा होता, फर्स्ट नहीं होता। लेकिन ये निकल ही रहा था कि तभी वो आ गया, राइट। तो जो क्रिप्टिक इंफॉर्मेशन टेलीफोन पे मिली वो तो एफआईआर है, सवाल ही नहीं पैदा होता है कि वो, राइट। लेकिन ये रिटन वर्जन जो आकर दिया कंप्लेनेंट ने, अब ये तो ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन तो नहीं है, इन्वेस्टिगेशन शुरू कहां हुई, और पुलिस वाले जाते भी तो अभी प्रिलिमिनरी इंक्वायरी में जाते, तो इसलिए यस दिस इज एफआईआर, ये एफआईआर है। तो इसके लिए मैंने एक नीचे नोट लिखा है आपके लिए, आई होप यू हैव रिटन दिस, याद है, ठीक है ना। नोट में अ स्टेटमेंट मेड बाय अ विटनेस ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन आफ्टर द पुलिस ऑफिसर हैज अराइव्ड एट द सीन एंड हिमसेल्फ सीन व्हाट हैज और हैड हैपेंड, राइट। गौर कीजिएगा, कैपिटल में लिख दिया है मैंने, पुलिस पहुंच चुकी है सीन में, वहां पर पुलिस ने खुद देखा कि क्या हुआ है, क्या हो चुका था, राइट। तो जाहिर सी बात है कि जो पुलिस ऑफिसर पहुंचा और जो उसने अपने सेंसरी ऑर्गन्स से देखा उस पे वो खुद रिपोर्ट अब बनाएगा। अब यहां पर स्पॉट पर अगर किसी गवाह ने उसे बताया कुछ भी, राइट, तो गौर करना कि यहां पर ही इज हिमसेल्फ द फर्स्ट वन हु हैज सीन एवरीथिंग नाउ, राइट। तो नाउ व्हाट ही हैज सीन एंड ऑब्जर्व्ड will be the basis of FIR, right? Because any statement that he takes upon reaching the spot and seeing everything himself, preparing the site plan and everything he had done, और तब किसी को बुलाकर पूछता है कि हाँ भाई बताओ, तो जब site plan वो बना ही चुका, सारा noting down वो कर ही चुका, scene पूरा अपने हिसाब से देख ही चुका, right? तो जो वो कर रहा है वही एफआईआर होगा फिर। अब किसी गवाह से वहां पर पूछ जो भी रहा, दैट इज सेकेंडरी इंफॉर्मेशन, और वो उसे हम ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन वाला स्टेटमेंट कहेंगे, राइट। तो इसलिए मैंने कहा ना कि सिर्फ अराइव्ड नहीं, सीन भी है। एक होता है कि पहुंचे और सीधे पूछा क्या हुआ क्या हुआ, गौर करो बड़ी बारीक चीजें हैं यहां पर, और एक होता है कि पुलिस वाले ने पहुंचकर खुद ही जायजा लिया, पहले तो घेर दिया पूरे स्पॉट को, कहा कोई नहीं आएगा, और सारा जायजा लेने के बाद फोटो खींच रहा, रिपोर्ट लिख रहा, सब कुछ हो रहा, लिखते जा रहा क्या मिला क्या नहीं मिला, राइट। तो उसके बाद अब जब वो घेरे से बाहर जाकर किसी गवाह से पूछता है इधर आओ बताओ, तो वो तो अब सेकेंडरी हो गया ना, पहले तो ये खुद ही हो गया सारा, he has himself done all the observations, तो himself seen, seen मतलब made all the observations. So now his report will be the basis of FIR. He will himself become the first informant rather. And then the witnesses will be the secondary informers. Hence, whatever statements are taken from them will be taken as statements during investigation. Right? So case law aapke saamne hai. Case is also there. Durga Rohi Das versus State of West Bengal were decided by Calcutta High Court. Citation not required. Next question is, what will be the effect
on the FIR, if the FIR is not proved, देखिए अगर आप चाहते हैं कि कोर्ट में किसी भी डॉक्यूमेंट का कोई इस्तेमाल करना है तो दैट डॉक्यूमेंट नीड्स टू बी प्रूव्ड आल्सो। भाई वो डॉक्यूमेंट एडमिसिबल है, अब ये भी तो साबित करना है सच्चा है नहीं। पहले हम देखते हैं रेलिवेंट है कि नहीं, फिर देखते हैं एडमिसिबल है कि नहीं, और फिर देखते हैं कि वो सही है कि नहीं। We bring further evidences for the purpose of proving the document, right? So let's say if FIR is not proved, means that truthfulness of the document is not proved, right? Then what will happen to the prosecution case? Ab FIR hua, investigation hua, कलेक्शन ऑफ एविडेंसेस हुआ, 173 का फाइनल रिपोर्ट बना, चार्जशीट फाइल हो गई, लेकिन एफआईआर कुड नॉट गेट प्रूव्ड। अब यह ना कहना कि सर अगर एफआईआर ही नहीं प्रूव्ड हो पाया तो बाकी इन्वेस्टिगेशन में सब तो हवा ही नहीं, ऐसा नहीं। बाकी इन्वेस्टिगेशन में कुछ और सच निकल कर आया हो, नहीं एफआईआर एक्स का हुआ हो, निकल कर वाई आ गया हो, निकल कर जेड आ गया हो, कोई जरूरी नहीं कि इन्वेस्टिगेशन के बाद वही निकले जो एफआईआर में था, राइट? सुप्रीम कोर्ट ने तो यहां तक कहा है कि फॉल्स एफआईआर में भी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करिए। अगर पुलिस को पता चल जाता है कि फॉल्स एफआईआर भी है या देर इज सम मिथ इन दिस, इवन देन द सुप्रीम कोर्ट हैज हेल्ड दैट लेट द इन्वेस्टिगेशन बी कंप्लीटेड, राइट? आइदर द क्लोजर रिपोर्ट बी फाइल्ड और Let's see what is unearthed. क्या पता क्या निकल कर आ जाए। बिना धुआं, बिना आग के धुआं नहीं हुआ होगा, फॉल्स भी हुआ होगा तो कुछ तो हुआ होगा, राइट? और पुलिस तो न्यूट्रल है, अंत तक तो इन्वेस्टिगेशन को करना पड़ेगा, तभी जो अक्यूज्ड है फॉल्स एफआईआर का विक्टिम वो अपने हक पूरे कर सकेगा, मैलिशियस प्रोसिक्यूशन वगैरह का कॉम्पेंसेशन ले सकेगा। तो कंप्लीट तो आपको करना है। Even if FIR is not proved, right? I think, अब आंसर क्या है मुझे नहीं पता, but I think it should not affect the prosecution case, though the burden of proof of the prosecution will obviously be greater because the court will treat the path cautiously. यही होगा ना कि the court will become more cautious, will become more alarmed, but it shouldn't affect the prosecution story, the prosecution case, absolutely. It's only on this basis the whole prosecution case should not be thrown away. After all, investigation was done, evidences were collected, a charge sheet was also filed, right? So something or the other must have occurred. So anyways, let's see what's the answer. It is a fact that either the person who made the first report to the police or at the police station, or the person who wrote the first report at the police station, matlab ye police officer, must be produced before the court as witness. Document ko proof karne ke liye document maker ko lana padega. Document maker ki grilling hogi, right? Grilling mein wo jab wahi aag mein tap kar kundan ban ke niklega, to phir document stands proofed. Yes or no? Every document that is presented before the court should be proved. Doesn't matter for what purpose it is going to be used. It may not be a substantive piece of evidence, but still it falls in some category of Evidence Act, right? 145 or 157, right? So it must be marked in the documents, the file, and hence must be proved also. So how can FIR be proved? FIR will be proved by examining the makers. And two makers are there. One who spoke orally, right, or maybe given in written form, and the other who recorded it or who reduced into writing, right? So one is the informant and the other is the police officer. Both will be examined. Consistency will be seen, right? The court will see whether there is consistency or whether there is any substantial discrepancy.
if there is no substantial discrepancy, consistency proved, document proved. So FIR proved, right? Its veracity stands proved. So only then the FIR will stand proved. In spite of this, capital adjustment, in spite of this, it cannot be a ground for acquittal. Right. In spite of this, matlab, let's say, for example, that the maker of the FIR could not be examined and hence the FIR could not be proved. Maybe the first informant is no more. Right. The first informant is no more. तो जाहिर सी बात है कि शायद वो होगा जिसने की FIR लिखा हो, केवल उसके अकेले से इट वोंट स्टैंड प्रूफ्ड, राइट? देखना पड़ेगा ना, क्या पता पुलिस ने अपनी तरफ से चार लाइनें जोड़ दी या चार लाइनें घटा दी, क्या हुआ? तो वो कंसिस्टेंसी तो चेक हो नहीं पाएगा, तो नहीं प्रूव हो पाया, नहीं प्रूव हो पाया तो नहीं प्रूव हो पाया, कोई बात नहीं, लेकिन सिर्फ इस बेसिस पे एक्विटल हो जाए ये नहीं होगा, राइट? So in spite of this, it cannot be the sole ground for acquittal. The prosecution will not fail, right? The prosecution will not be destabilized only on the ground that the FIR could not be proved, right? Case law is mentioned in the parenthesis here. State of Madhya Pradesh versus Surbhan, 1996. Have you written down? राइट थर्ड पॉइंट, ये मेरा आंसर है, आई एम आंसरिंग दिस क्वेश्चन. थर्ड पॉइंट में द केस वुड डिपेंड अपॉन द अदर एविडेंसेस प्रोड्यूस्ड बाय द प्रोसिक्यूशन. नॉन एग्जामिनेशन ऑफ द मेकर ऑफ द एफआईआर वुड नॉट अफेक्ट द प्रोसिक्यूशन केस, एंड दिस वन इज अ लैंडमार्क केस, कृष्णा मोची वर्सेस स्टेट ऑफ बिहार 2002. राइट, वार्निंग दे रहा हूं, सिर्फ मोची बाहर कभी मत बोलिएगा. Right, that is a casteist remark, casteist aspersion hai, and it will be taken into SCST Act, though we have the liberty to say so in the courts, privileged communication hamari. So, Krishna Mochi, ye naam likh sakte hai aap, versus State of Bihar, the observation, ki sirf is ground par kyun acquittal dein bhai hum, ya sirf is ground par kyun prosecution case should be thrown away, FIR नहीं प्रूव हो पाया, राइट? नॉन एग्जामिनेशन की वजह से द मेकर ऑफ द FIR कुड नॉट बी examined. कोई बात नहीं है, बाकी चीजें तो है ना, तो बाकी जो एविडेंसेस हैं, उसको अप्रिशिएट किया जाएगा, दैट विल बी असेस्ड, और फिर देखेंगे केस का क्या होता है, राइट? तो कृष्णा मोची केस लिखिए आपने. नेक्स्ट पॉइंट जल्दी लिखें प्लीज. The importance of FIR is not minimized only because it was lodged by an unconcerned person or is sent to the police station through an unconcerned person or is received by the magistrate through post. Bahut khoobsurat paragraph. Why have I given this point to you? Just to bring home the point that we discussed yesterday. FIR can be registered by anyone, a passerby, a stranger, right, who is not an inhabitant of that place, not a native. He just happened to be there, right? Any person, a stranger, can also set the criminal law in motion that we have done, right? And if that person cannot be examined, right, because he has simply disappeared, vanished, right? Maybe he had given his address, but by the time police launched the investigation and by the time the stage of trial came, this fellow had already shifted. Maybe he was a outstation student of University of Delhi, a good citizen, chala bhi gaya Maurice Nagar thane mein, inform bhi kar diya. लेकिन अब पुलिस वाले कब करेंगे चार्जशीट फाइल, तब तक ये बेचारा करियर छोड़ के यहां थोड़ी रहेगा, राइट? बैंगलोर चला गया, बैंगलोर से आजकल सैन फ्रांसिस्को में रह रहा है, वहां से कहां आएगा ये इस केस के लिए,
तो अब उसकी एग्जामिनेशन तो हो नहीं सकती। अनकंसर्न्ड पर्सन था, गुजर रहा था बोंटा से, रिज से, देख लिया, कोई क्राइम इन्फॉर्म कर दिया पुलिस को, राइट। तो अनकंसर्न्ड पर्सन, इसकी एग्जामिनेशन नहीं हो पाई, हेंस दी एफआईआर कुड नॉट बी प्रूव्ड, एफआईआर प्रूव ना हो पाया, तो क्या करें। तो इसी पर कोर्ट ने यहां तक कह दिया, अनकंसर्न्ड पर्सन ने अगर मैजिस्ट्रेट को बाय पोस्ट भी सेक्शन 39 सीआरपीसी की कर्तव्य को निभाते हुए लिख दिया होता, राइट, तो भी क्या हम उसको वैल्यू ना देते। सब्सटेंटिव एविडेंस तो ऐसे ही नहीं है ना, राइट। तो क्यों हम सिर्फ इस बेसिस पर प्रोसिक्यूशन को थ्रो कर दें, फेंक दें कि एक अनकंसर्न्ड पर्सन ने एफआईआर कराया था और उसका एग्जामिनेशन या क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं हो पा रहा, डिफेंस काउंसिल हाय तौबा मचा रहा है, योर लॉर्डशिप हमें उसको एग्जामिन करना था, हम नहीं कर पा रहे, नहीं कर पा रहे कोई बहुत बात या दूसरे एविडेंसेस देख लो। इफ देर आर अदर एविडेंसेस, कोजेंट एंड कोहेरेंट एविडेंसेस इंडिकेटिंग द ऑफेंस एंड ऑल्सो इंडिकेटिंग दैट द एक्यूज्ड पर्सन हैज कमिटेड इट, देन व्हाट इज योर प्रॉब्लम, ओनली बिकॉज द एफआईआर कुड नॉट बी प्रूव्ड, व्हाट अबाउट द चार्जशीट विच इज द रिजल्ट ऑफ कलेक्शन ऑफ एविडेंसेस, राइट। सो जस्ट अ टेक्निकल फ्लॉ एंड शुड नॉट बी taken to this extent. इसलिए यहां तक कोर्ट ने कह दिया कि अनकंसर्न्ड पर्सन ने चिट्ठी भी लिख दी होती ना तो भी उस एफआईआर को हम वैल्यू देते, उसकी वैल्यू सिर्फ इसलिए न्यूनतम नहीं हो जाती है, मिनिमाइज नहीं हो जाती है, डिमिनिश नहीं हो जाती है कि वो एक अनकंसर्न्ड पर्सन, एक अजनबी ने भेज दिया, राइट। केस का नाम लिख लो, लखा सिंह वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान, लिख लिया। डन, आगे बढ़ो। हरकतें इनकी ऐसी है कि यादें ही रहेंगी बस। घर ठीक से जाएंगे तो याद करने वाले भी याद रखेंगे। होश में फैमिली को टाइम दोगे तभी तो लोग याद रखेंगे, ठीक है। और अगले दिन तो गम में थोड़ी और पी ली कि कोई पूछता नहीं, पिए हुए आदमी को कौन पूछेगा, और वो भी 6 बजे शाम। और उसके बाद इनकी आदत, प्लीज डोंट माइंड, बट यू नो दिस रियली डिस्टर्ब्स मी, आई शुड नॉट बी गिविंग एनी पर्सनल कमेंट, लेकिन इस वक्त के बाद इनकी आदत भी होती है ना, आई हैव सीन मेनी ड्रंकन पीपल, उसके बाद ये दोस्तों को कॉल भी करते हैं। अब कौन सा दोस्त इनको वैल्यू देगा जिसको ये पी के ही याद करते हैं। फिर वो मेरा अच्छा दोस्त नहीं है क्योंकि वो मेरी इज्जत नहीं करता, राइट। एनीवेज, और दीपक हिमसेल्फ डिसअपीयर्स, यू शुड हैव शट द डोर्स। एनीवेज, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Original FIR is destroyed or lost. अगला क्वेश्चन हमारा जल्दी करेंगे। जो आरंभिक FIR था, ओरिजिनल कॉपी उसकी, वो डिस्ट्रॉय हो गई या लॉस्ट हो गई, राइट। सो इट cannot बी प्रोड्यूस्ड along विद द चार्जशीट। तो चार्जशीट जो 173 के तहत जाता उसके साथ, ये नहीं जा पाया, ओरिजिनल नहीं जा पाया। तो प्रूफ करें तो कैसे करें, क्या प्रॉब्लम है भाई। इंडियन एविडेंस एक्ट ने हमें कहा है कि वेयर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट इज डिस्ट्रॉयड और लॉस्ट, तो पहले तो साबित कर दो कि वाकई डिस्ट्रॉय या लॉस्ट हुआ है, पहले तो ये साबित करो। ये साबित अगर कर पाए तो उसके बाद सेकेंडरी एविडेंस ले आओ, राइट। सेकेंडरी एविडेंस का तो ऑप्शन है ना हमारे पास, या तो उसकी कोई फोटोकॉपी होगी, कोई सर्टिफाइड कॉपी होगी, राइट, या ओरल भी। सेकेंडरी एविडेंस में ओरल भी आ जाता है, ऑल्दो याद रखें कि वेयर देयर इज डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, ओरल एविडेंस एज टू द कंटेंट ऑफ द डॉक्यूमेंट इज एक्सक्लूडेड। जब कहीं डॉक्यूमेंट है तो कोर्ट इंसिस्ट करेगा डॉक्यूमेंट ही लाओ, राइट। डॉक्यूमेंट के अंदर लिखी बातों को साबित करने के लिए ओरल एविडेंस कोर्ट एक्सेप्ट नहीं करता है, लेकिन जब ओरिजिनल ना हो तो मजबूरी है ना सेकेंडरी एविडेंस लेने का,
तो बस बर्डन आपका थोड़ा बढ़ जाएगा। पहले तो आपको ये साबित करना पड़ेगा कि वाकई वो डिस्ट्रॉय हुआ है, वाकई वो लॉस्ट हो गया है। ठीक है, कोई बात नहीं, राइट। तो विल इट अफेक्ट द प्रोसिक्यूशन केस? लेट्स सी। इफ द प्रोसिक्यूशन विटनेस प्रोड्यूसेस द एविडेंस ऑफ द फैक्ट ऑफ डिस्ट्रक्शन एंड ऑल्सो प्रोड्यूसेस सेकेंडरी एविडेंस ऑफ द डॉक्यूमेंट ऑफ FIR, then no adverse presumption can be drawn against the prosecution for non-production of the original FIR. सिर्फ इसलिए कि original FIR नहीं आ पाया, नहीं प्रस्तुत किया जा सका before the court, court कोई presumption नहीं करेगी against the prosecution, क्योंकि secondary evidence का scope है, right? तो बस secondary evidence ला दिया जाए, पहले फैक्ट ऑफ लॉस और फैक्ट ऑफ डिस्ट्रक्शन एस्टैब्लिश कर दो, फिर सेकेंडरी एविडेंस लाके रख दो। व्हाई शुड द कोर्ट मेक अ प्रेजम्पशन? व्हाई शुड द कोर्ट कंसीडर देयर टू बी अ फाउल प्ले हियर? राइट। सो धर्मपाल वर्सेस स्टेट ऑफ यूपी, धर्मपाल वर्सेस स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश, 2008 का केस था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा सर। या सर, इसमें जो FIR लॉस्ट या डिस्ट्रॉय हुई है, उसमें पुलिस किसी भी हद तक लायबल नहीं है? किसी भी हद तक लायबल नहीं है, मतलब किस सेंस में? मतलब ये तो सर उनके अंडर है ना, उनकी प्रॉपर्टी के अंडर है, तो उनको कुछ अफेक्ट नहीं होगा ये? नहीं, अफेक्ट प्रोसिक्यूशन पे तो कोई असर नहीं पड़ेगा। हम प्रोसिक्यूशन पर सिर्फ इस आधार पर अविश्वास नहीं करेंगे कि FIR की कॉपी खो गई है, लेकिन अगर FIR की कॉपी खो गई है लापरवाही से, तो जिस पुलिस ऑफिसर की लापरवाही से खोई है, जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर उसी के पास फाइल रहा होगा, उस पर डिपार्टमेंटल एक्शन वगैरह लिया जाएगा, लेकिन उससे हमारा कोई मतलब नहीं है, CRPC का कोई लेना देना नहीं। ओके सर, क्वेश्चन है, अ पुलिस ऑफिसर रिसीव्स वेग क्रिप्टिक इंफॉर्मेशन अबाउट एन ऑफेंस, ही प्रोसीड्स टू द प्लेस ऑफ अकरेंस, कैन ही हिमसेल्फ बिकम द फर्स्ट इंफॉर्मेंट? स्पष्ट ही दे रहा हूं क्वेश्चन आंसर, ताकि जिंदगी में कभी डाउट ही ना आए, हालांकि ऐसा कहना नामुमकिन है, राइट? ऐसे कई डाउट्स आएंगे जो शायद हो सकता आप मेरे से पूछें और उस वक्त मेरे ही पास उसका पूरा आंसर ना हो। लॉ इज अ वेरी डायनेमिक सब्जेक्ट। जब हाई कोर्ट के जजमेंट्स ओवररूल होते हैं सुप्रीम कोर्ट में, मतलब साफ है कि हाई कोर्ट के जजमेंट को भी कहीं ना कहीं कुछ और लगा था, तो जाहिर सी बात है कि हमें यहां बैठा हुआ कोई तोप तो है नहीं, तो इट इज इम्पॉसिबल टू से कि हमने वो सारे क्वेश्चंस कर लिए जो कभी डाउट ना आए। कभी भी कोई डाउट आ सकता है, राइट? बदलते सर्कमस्टांसिस में अचानक कोई नई चीज हो जाएगी, अब क्या करेंगे? बट अभी फिलहाल जितने क्वेश्चंस पहले हमने देखे हैं आ चुके हैं, उस हिसाब से आपके आंसर्स आपके सामने हैं कि कैन ही हिमसेल्फ बिकम द फर्स्ट इंफॉर्मेंट एंड हिज रिपोर्ट ऑफ द अकरेंस बी द बेसिस ऑफ FIR? आंसर इज यस। यस, द क्रिप्टिक मैसेज कैनॉट बी सेड टू हैव कम फ्रॉम ऑथेंटिक सोर्स। क्रिप्टिक मैसेज आया है तो ऑथेंटिक सोर्स तो नहीं कहेंगे ना, ऑथेंटिक सोर्स होता तो ढंग से बताता सब कुछ, राइट? ऑथेंटिक नहीं। सो द पुलिस ऑफिसर हु वेरीफाइज द इंफॉर्मेशन एंड प्रिपेयर्स अ रिपोर्ट, जो इस इंफॉर्मेशन को वेरीफाई करता है और रिपोर्ट बनाता है, उसे कहना चाहिए फर्स्ट इंफॉर्मेंट, राइट? लेकिन कोर्ट्स ने कहा है कि जो पुलिस ऑफिसर सीन ऑफ क्राइम पर गया और जो बन गया फर्स्ट इंफॉर्मेंट, टेक्निकली, राइट, उसे अब इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी चाहिए। न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए हम कोशिश करते हैं कि कंप्लेनेंट और इन्वेस्टिगेटर अलग अलग एंटिटीज हो, राइट? इसलिए कैपिटल लेटर में बट है यहां पर। बट द पुलिस ऑफिसर शुड नॉट परफॉर्म द ड्यूअल रोल ऑफ द फर्स्ट इंफॉर्मेंट एज वेल एज द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर। साफ लिख दिया, शुड नॉट है, लेकिन मतलब दिस इज डायरेक्टरी नेचर। ये उम्मीद की जाती है फॉर द पर्पस ऑफ मेंटेनिंग अटमोस्ट न्यूट्रलिटी एंड इम्पार्शियलिटी इन इन्वेस्टिगेशन, क्योंकि कंप्लेनेंट
इन्वेस्टिगेट करेगा तो बायस होके करेगा, एक कंप्लेनेंट ही मैं हूं, तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं वही वही एविडेंसेस इकट्ठे करूं जो मेरे थ्योरी को फिट बैठते हैं। ये ह्यूमन नेचर है नहीं? उसे वही चीजें सुनाई देंगी जो उसको ठीक लगते हैं, उसे वही चीजें दिखाई देंगी जो उसको सूट करता हो। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि कंप्लेन करने वाला व्यक्ति अलग होना चाहिए, इन्वेस्टिगेट करने वाला व्यक्ति अलग होना चाहिए, लेकिन ये जनरल रूल है विच द सुप्रीम कोर्ट हैज ऑल्सो रिकमेंडेड अम्प्टीन नंबर ऑफ टाइम्स। उसके बावजूद एक बात कहूं कि किसी किसी केस में हुआ है कि जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वही कंप्लेनेंट है, बल्कि वही सूत्रधार है। जैसे कि एक पुलिस ऑफिसर को टिप मिली, उसके खबरी ने टिप दी, उसने छापा मारा, रेड, राइट? कोई कंप्लेंट तो थी नहीं, रेड उसी ने, रंगे हाथ पकड़ा उसी ने, रिपोर्ट बनाई उसी ने, एफआईआर लॉज की उसी ने, इन्वेस्टिगेशन भी उसी ने, चार्जशीट भी उसी ने, जाहिर है इन्वेस्टिगेशन उसी ने तो चार्जशीट भी उसी ने, सब कुछ उसी ने। तो सुप्रीम कोर्ट तक ने कहा कि यह है एरोनियस, ये है इरेग्युलैरिटी, ये है इलीगैलिटी, लेकिन सिर्फ इस आधार पर द केस ऑफ प्रोसिक्यूशन विल नॉट फॉल, ओनली ऑन दिस बेसिस द एक्विटल विल नॉट बी डन। व्हाई? बिकॉज द कोर्ट मस्ट सी अदर एविडेंसेस, राइट? If other evidences complete the chain, if other evidences prove the guilt of the accused person beyond reasonable doubt, then why should only this be the basis of acquittal? Why should only this be the basis of rejection of the prosecution narrative? No. Right. So, but the police officer should not perform the dual role of the first informant as well as the investigating officer. If it does so, then this sort of infirmity reflects on the credibility of the prosecution case. Bas itna hi farak padega. Kya farak padega? Ki uske case ki thodi vishwasniyata par asar padega. Matlab judge ghoor ghoor ke dekhega usse. Judge usse ghoor ke dekhega. Thoda aur. Right. कॉशियस हो जाएगा जज, सावधान सतर्क हो जाएगा जज, राइट? तो वो बस यही है कि प्रोसिक्यूशन को थोड़ा और दम लगाना पड़ेगा अपनी बात को सच साबित करने के लिए, दैट्स इट, राइट? लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि द प्रोसिक्यूशन शुड बी रिजेक्टेड एब्सोल्युटली, नो, दिस वोंट बी डन, ठीक है? अगला क्वेश्चन हमारा, इज रिसीट एंड रिकॉर्डिंग ऑफ एन इंफॉर्मेशन रिपोर्ट A condition precedent for launching investigation. अब ये एक प्रश्न दिमाग में हमेशा रहता है कि क्या FIR ही होनी चाहिए पहले तभी इन्वेस्टिगेशन होगा, क्या बिना FIR इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकता क्या? ये पहले मुर्गी की पहले अंडा वाला प्रश्न है ये, राइट? क्या ये जरूरी है कि एक इंफॉर्मेशन आई हो? इज इट अ कंडीशन प्रेसिडेंट? क्या वो शर्त है जो पहले पूरी हो तभी इन्वेस्टिगेशन लॉन्च हो? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि इन्वेस्टिगेशन लॉन्च हो जाए? लेकिन समस्या ये है कि इन्वेस्टिगेशन ही पहले लॉन्च हो गई, अब एफआईआर तो हो नहीं सकती, अब सारे स्टेटमेंट तो स्टेटमेंट ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन हो जाएंगे, तो मतलब कि हमारा ये केस बिना एफआईआर रह जाएगा। क्या ऐसा भी हो सकता है? इज देयर अ पॉसिबिलिटी? तो देखिए, उत्तर में मैंने प्रश्न पूछा कि क्या इंफॉर्मेशन रिपोर्ट एक कंडीशन प्रेसिडेंट है फॉर लॉन्चिंग इन्वेस्टिगेशन? क्या इंफॉर्मेशन रिपोर्ट पहले आनी चाहिए? उत्तर है नहीं, ये कोई कंडीशन प्रेसिडेंट नहीं है। अ पुलिस ऑफिसर
of his own motion may undertake an investigation into the truth of the matters alleged. Right. For example, a police officer catches the accused red-handed. Right. A police officer catches the accused red-handed. Leke ja raha tha, transporting sandalwood on a vehicle, aur khud hi chala raha tha usse. Right. Police ko shak hua, haath deke roka usse, usse wahin par arrest kar liya, FIR bhi isne lodge kar di at the police station and presented the accused before the magistrate within 24 hours. राइट तो देखो कि यहां पर उसे पहले से कोई इंफॉर्मेशन थी ही नहीं, जनरल सर्च में था वो. राइट, जनरली ही वॉज सर्चिंग विच इज अ पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस. सर्च एंड सीजर किस चीज का पार्ट है, चैप्टर है बाकायदा, हम पढ़ेंगे भी छोटा सा. सर्च एंड सीजर इज पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन. तो ऑब्वियसली यहां पर ऐसा लग रहा है कि ही इज ऑलरेडी डूइंग सम इन्वेस्टिगेशन और उसमें उसने रेड हैंडेड पकड़ लिया एक सैंडल्ड बुल स्मगलर को. तो यहां पर एफआईआर बाद में हुआ है. अब समझ नहीं आ रहा कि इस सिचुएशन को क्या कहें. तो हमारा क्वेश्चन था कि क्या रिसीट ऑफ इंफॉर्मेशन जरूरी है इन्वेस्टिगेशन लॉन्च करने के लिए. इस केस ने उसका जवाब दिया नहीं. राइट, यहां पर the arrest, detention and seizure सबको कोर्ट ने लीगल माना. कोर्ट ने कहा कि ऐसा होता है कभी कभी, sometimes this situation happens, especially when a police officer has also been given the charge of law and order. Right, so if that person is maintaining law and order, right, and is generally doing search and seizure, maybe he belongs to a particular department, NDPS नार्को का डिपार्टमेंट होगा, तो उसका यही काम ही होगा, तो वो ड्रग्स ही ढूंढेगा. उसी तरह से स्पेशल टास्क फोर्स बनाया गया था सैंडलवुड स्मगलिंग में. राइट, तो उसका यही काम ही, वो करता रहता है सर्च. इसलिए कोई इंफॉर्मेशन नहीं भी मिली थी. राइट, और यहां पर एक और इलीगैलिटी हुई थी. देखा जाए तो वही ऑफिसर यहां पर इन्वेस्टिगेटर था, वही ऑफिसर यहां पर इंफॉर्मेंट भी था, लेकिन फिर भी कोर्ट ने कहा कोई दिक्कत नहीं. राइट, सो गुलाब जंग वर्सेस एसआई ऑफ पुलिस 1993, लिख लिया केस आपने, गुलाब जंग वर्सेस एसआई ऑफ पुलिस 1993. लेकिन इस आंसर को पढ़ने के बाद मेरे इस सवाल का जवाब अभी तक नहीं मिला कि कैन देयर बी इन्वेस्टिगेशन बाय पुलिस, राइट, एंड अल्टीमेट सबमिशन ऑफ द चार्ज शीट वेयर एज नो एफआईआर वाज एवर लॉज्ड. थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूं, कभी एफआईआर लॉज नहीं हुआ. राइट, देखिए एक बात बताता हूं सर. हाँ सर, एक पॉइंट आ रहा है माइंड में. एक बार 190 पढ़ा था ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ प्रैक्टिस, उसमें सर एक सुओ मोटो कॉग्निजेंस की पावर होती है मैजिस्ट्रेट के पास. उसमें मे बी वो सर, मैंने कभी केस देखा नहीं, जस्ट पढ़ा था, प्रैक्टिकली कभी नहीं देखा मैंने. सो मे बी शायद उसमें हो. सेक्शन 190 में यस द मैजिस्ट्रेट हैज द पावर टू टेक कॉग्नाइजेंस ऑन द बेसिस ऑफ पुलिस रिपोर्ट और अदरवाइज. राइट, मैजिस्ट्रेट जरूरी नहीं कि पुलिस रिपोर्ट हो, वो पुलिस रिपोर्ट ना भी हो तो भी वो किसी ऑफेंस की कॉग्नाइजेंस ले सकता है, जैसे कि कंप्लेंट के बेसिस पे ले सकता है, सुओ मोटो कॉग्नाइजेंस भी ले सकता है. ही हैज द पावर टू डू सो बिकॉज द पावर हैज बीन गिवन. But exactly this point does not give us the exact answer of my question. Right? ये possibility हाँ तब हो सकती है जब magistrate himself is in question.
वहां पर पुलिस रिपोर्ट हैज नॉट बीन फाइल्ड। लेकिन मेरा क्वेश्चन यहाँ बड़ा स्पेसिफिक है कि पुलिस रिपोर्ट फाइल हो गया है, पुलिस ने चार्जशीट बना डाली, पूरी इन्वेस्टिगेशन कर डाली, राइट, और एफआईआर कभी की ही नहीं, ये नहीं हो सकता है, राइट, एफआईआर करनी पड़ेगी। डू यू नो व्हाई? क्योंकि इन्फॉर्मेंट को एक कॉपी एफआईआर की मिलनी चाहिए, ये उसका स्टैट्यूटरी राइट है, और पुलिस वाले देर से करें, जल्दी करें, जब करें करना पड़ेगा, बिकॉज द इन्फॉर्मेंट हैज द राइट टू गेट अ कॉपी ऑफ एफआईआर। सो वेयर देर इज एन इन्फॉर्मेंट, राइट, एफआईआर वॉज नॉट रजिस्टर्ड बट द पुलिस लॉन्च्ड इन्वेस्टिगेशन, कंप्लीटेड इट बट नेवर लॉन्च्ड इट, ये हो ही नहीं सकता, नहीं तो फिर वो इन्फॉर्मेंट को उसके अधिकारों से वंचित कर देगा, राइट। और दूसरी बात कि जनरल इन्वेस्टिगेशन अगर पुलिस करती है और कलेक्शन ऑफ एविडेंस करती है, तो फोकस्ड होकर वो इन्वेस्टिगेशन करेगी कैसे, वो क्या ढूंढ रही होगी, हैज टू बी डॉक्यूमेंटेड समवेयर, राइट। सो इट इज अ ड्यूटी कास्ट अपॉन अ पुलिस ऑफिसर ऑल्सो दैट इफ ही इज डिसाइडिंग टू डू इन्वेस्टिगेशन सुओ मोटो, इवन देन ही शुड बिकम द फर्स्ट इन्फॉर्मेंट हिमसेल्फ एंड लॉज एन एफ आई आर, right? So if it is a cognizable offense, investigation needs to be launched and ultimately results into the charge sheet, then it is mandatory that FIR is lodged, right? FIR ka lodge hona zaruri hai. I hope that is clear, right? Ye aisi illegality hai jo maaf nahi ki ja sakti, kyunki aap kaise measure karenge investigation ke parameters? How will the parameters of investigation be gauged? How will the magistrate monitor the investigation? We will read that in section 157 plus section 159, that the occurrence of a cognizable offense must be immediately reported to the magistrate. Forthwith reporting honi chahiye magistrate ko. Right? Kyon? Ki taki magistrate इन्वेस्टिगेशन को मॉनिटर कर सके, ताकि मैजिस्ट्रेट एप्रोप्रिएट डायरेक्शंस फॉर द पर्पस ऑफ फैसिलिटेटिंग इन्वेस्टिगेशन, फॉर द पर्पस ऑफ अश्योरिंग एंड इंश्योरिंग प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन, एप्रोप्रिएट डायरेक्शंस दे सके। इन्वेस्टिगेशन की सहायता हेतु, अवरोध हेतु नहीं, नॉट फॉर द पर्पस ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिंग इट बट फॉर फैसिलिटेटिंग इट। अब जैसे कि मान लो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, चीटिंग हुआ है एग्जामिनेशन में, बड़ा स्कैम हो गया है, तो ये मैजिस्ट्रेट के पास आ सकते हैं कि सर जरा एक ऑर्डर पास कर दीजिए कि हम कॉपी चेक करवा सके और री एग्जामिनेशन ऑफ कॉपीज, ताकि पता चले ना कि किन कॉपीज में धांधली हुई है। तो यहां पर मैजिस्ट्रेट ये ऑर्डर दे सकता है, क्यों, कि ताकि इससे इन्वेस्टिगेशन को सहायता मिले, और मैजिस्ट्रेट के ऑर्डर से ही जो पब्लिक सर्विस कमीशन है कॉपी हैंडओवर करेगी। पुलिस अपने आप से जाए और कॉपी मांगे तो वो नहीं देंगे ना, इसके लिए ऑर्डर चाहिए, तो चले गए मैजिस्ट्रेट के पास, सीएमएम के पास, सीएमएम ने दे दिया ऑर्डर। ये हुआ एप्रोप्रिएट डायरेक्शन, कि ताकि इन्वेस्टिगेशन उचित तरीके से हो पाए, तो यहां पर वो पुलिस की सहायता के लिए, हियर द मैजिस्ट्रेट इज गोइंग टू हेल्प द पुलिस ऑफिसर टू कंडक्ट फेयर एंड कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन, राइट। तो ये सब नहीं हो पाएगा ना अगर एफआईआर ना हो तो, मतलब पुलिस वाले किसका किसका हक मार गए और शक्ति मार गए, सोच लो, बिना एफआईआर किए हुए इन्वेस्टिगेशन कर देंगे, थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी कुछ नहीं है, हो ही नहीं सकता। ये मैजिस्ट्रेट की पावर चली गई भाई, 157 प्लस 159 में कुछ करता तो, राइट, एफआईआर ना करके वो मैजिस्ट्रेट को पावरलेस बना देता है। हाउ कैन अ पुलिस ऑफिसर डिप्राइव अ मैजिस्ट्रेट ऑफ हिज पावर्स, राइट, and how can a police officer deprive me, the first informant, of my right, which is to get a copy of FIR, right? So karna to padega, right? Jaldi karte hain thoda, delay in lodging FIR, bas likhte jana hai isko, likhte jaiye, just keep writing. Delay in, chota sa topic hai, delay in lodging FIR,
First point, law has not fixed any time limit for lodging FIR, and therefore the entire prosecution case should not be thrown overboard merely on the ground of delayed FIR. FIR सिर्फ विलंब से किया गया तो इसमें क्या होगा कि कोर्ट वही सावधान एवं सतर्क कॉशियस हो जाएगा. प्रोसिक्यूशन स्टोरी में कोर्ट प्रेज्यूम कर लेगा कि कुछ कुछ ऐड हो गए होंगे, कुछ एडिशंस, कुछ ऑल्टरेशंस हो गई होंगी, राइट, कुछ आफ्टर थॉट्स उसमें घुस आए होंगे, लेकिन पूरे प्रोसिक्यूशन स्टोरी को बिल्कुल फेंक ही दे ऐसा नहीं हो सकता, राइट, क्योंकि लॉ ने कोई टाइम फिक्स नहीं किया हुआ है. Time limit has not been fixed for lodging FIR, and therefore the entire prosecution case should not be thrown overboard merely on the ground of delayed FIR. Om Prakash versus State of Uttar Pradesh, 2009. Second point is our criminal courts attach great importance to the lodging of prompt FIR. लेकिन अगर prompt FIR होगा तो अच्छा रहेगा. क्यों? Because the prompt FIR greatly diminishes है, D लग गया यहां पर, इसको diminishes लिखो, कम कर देता है, खत्म तो नहीं कहेगा, कम कर देता है chances of false implication of accused as well as chances of information being tutored. Tutored मतलब दूसरे तीसरे चौथे ने और सिखा पढ़ा दिया, जैसे कि आ गया कोई दोस्त और बोला कि भाई पैर तो कट ही गया, एक काम करो, यही अच्छा मौका है, राम खिलावन से मोटा पैसा वसूल लो, नाम डाल दिया, राम खिलावन का बेटा भी था, राइट, हो सकता है ना, आप कुछ क्रिएटिव यूज करना चाहते हैं अपनी ट्रेजेडी का, कंस्ट्रक्टिव यूज ऑफ ट्रेजेडी, ट्यूटरिंग के चांसेस है बहुत ज्यादा, राइट, यही मौका है प्रतिशोध का, ट्यूटर्ड हो गए, मैंने भी सोचा हाँ यार पैर तो चला ही गया, थोड़ा ये भी हो जाए तो अच्छा है, एनीवेज, तो इंफॉर्मेशन बीइंग ट्यूटर्ड, इसलिए प्रॉम्प्ट एफआईआर पर हम इंसिस्ट करते हैं. और ये मैं बता चुका हूं आपको कि प्रॉम्प्ट एफआईआर अपने आप में सेक्शन 8 के तहत भी रिलेवेंट एविडेंस एक्ट के, और अगर बहुत ज्यादा प्रॉम्प्ट है तो रेस जस्टे ही हो गया फिर तो. जगन्नाथ निकम वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, 1995. Write it fast. अगला ऑब्जर्वेशन है टाइमली रिपोर्ट. अगर समय से रिपोर्ट कर दिया, लार्जली एलिमिनेट्स द चांसेस ऑफ एम्बेलिशमेंट. रिपीटेशन ऑफ आइडिया, लेकिन लैंग्वेज अच्छी है. एम्बेलिशमेंट. अ प्रॉम्प्ट एफआईआर इज अ कंडक्ट दैट गोज अलोंग विद कंडक्ट. सेक्शन 8 इंडियन एविडेंस एक्ट goes a long way in establishing the prosecution story as authentic, as hona chahiye, yahan par is ho gaya, as authentic and truthful. Matlab ye ek presumption court thoda sa favor kar leti hai ki agar bahut prompt hai to kuch had tak hum authentic ya truthful ise maan sakte hain, right, dusre evidences ke sath milkar ye sone pe suhaga ho jayega. Right, it will add feather to the cap of the prosecution story. It will bolster the prosecution story. So Bhimappa Kaligaonkar, Kaligonawar, case ka naam dekh lijiye, Bhimappa hi likh ke chhod de, versus State of Karnataka, 1994. अगले पॉइंट पर आते हैं. मेयर डिले इज नॉट फेटल फॉर द प्रोसिक्यूशन अनलेस इट वॉज यूटिलाइज फॉर कंसल्टेशन. अगर भनक भी लग गई कोर्ट को कि इस बीच कहीं से कंसल्टेशन भी आपकी हो गई है तो गए काम से, राइट, डिले हुआ क्योंकि बीच में कंसल्ट करने लगे थे कुछ को, तो कंसल्टेशन चाहे किसी की भी कर लें आप, और लीगल कंसल्टेशन तो और खतरनाक. इफ इट कम्स टू द नॉलेज ऑफ the court that there was legal consultation before lodging an FIR, aur zyada court satark aur savdhan, right. Agla paragraph hai,
द डिले मस्ट बी एक्सप्लेन्ड, डिले एक्सप्लेन करना होगा. द कोर्ट हैज टू सी वेदर एनी प्लॉजिबल, प्लॉजिबल मतलब जो सुनने में रीजनेबल लगे, रैशनल लगे, जस्टिफाइड लगे, तो प्लॉजिबल एक्सप्लेनेशन एंड वेदर द ऑफर्ड एक्सप्लेनेशन इज सेटिस्फैक्ट्री. तो एक तो प्लॉजिबल, दूसरा सेटिस्फैक्ट्री, ये दो फीचर्स होने चाहिए. मतलब द कोर्ट शुड गेट सेटिस्फाइड कि हाँ जो एक्सप्लेनेशन दी जा रही है वो क्रेडिबल है और वो सफिशियंट है. मतलब इन मौकों पर डिले होता है, बियॉन्ड कंट्रोल है ह्यूमन बीइंग के, इसलिए डिले हुआ है. एक्सट्रेनियस फैक्टर्स बियॉन्ड माय कंट्रोल, वही डिले की वजह है, तो सफिशियंट है, सेटिस्फैक्ट्री है, राइट. लेकिन अगर मान लो कि बाय द वे सेटिस्फैक्ट्री नहीं, सपोज देर इज इनऑर्डिनेट डिले, राइट, एंड इट इज नॉट रियली सेटिस्फैक्ट्री, कोर्ट इज नॉट सेटिस्फाइड विद द रीजन गिवन. फिर भी बार बार कह चुका हूं, सिर्फ विलंब ही प्रोसिक्यूशन स्टोरी को थ्रो अवे करने के लिए पर्याप्त नहीं होगा, मेयर डिले, राइट. सो इवन इफ इट इज नॉट सेटिस्फैक्ट्री, द प्रोसिक्यूशन कैन नॉट बी थ्रोन अवे ओनली ऑन दिस बेसिस. द ओनली डिसएडवांटेज, एक डिसएडवांटेज बस क्या होगा जो प्रोसिक्यूशन को सहना पड़ेगा, द ओनली डिसएडवांटेज सफर्ड बाय द प्रोडक्शन वुड बी दैट इट्स बर्डन, प्रोसिक्यूशन लिख लो, ये जो ऑटो करेक्ट है ना मेरे, वो ये सब मुसीबतें खड़ी करता है, राइट. तो यहां पर प्रोसिक्यूशन होना चाहिए, मैं ज्यादातर तो अपनी मोबाइल पे ही टाइप कर देता हूं ना, कोर्ट में होता ही नहीं, कोर्ट में तो और भी ह्यूमरस इंस्टेंसेस होते हैं. आई हैड अ कुलीग, नाम नहीं लूंगा, लेकिन एक बार कोर्ट ने उसको ये कहा कि वकील साहब पार्टी का नाम तो बदल लेते. उसने पार्टी का नाम भी कॉपी एंड पेस्ट कर दिया था. तो इवन इफ इट इज नॉट सेटिस्फैक्ट्री द प्रोसिक्यूशन कैन नॉट बी थ्रोन अवे, यहां पे आप प्रोसिक्यूशन लिख लेंगे प्रोडक्शन की जगह, ओनली ऑन दिस बेसिस the only disadvantage suffered by the prosecution, ek hi disadvantage would be that its burden of proving, its narrative will increase, uska sabit karne ka bhar badh jayega, right, court cautious ho jayegi, court alarmed ho jayegi. aur ek baat pata hai, aisi paristhitiyon mein ek bar एविडेंस एक्ट का सेक्शन 165 निकालो जरा. एविडेंस एक्ट का सेक्शन 165 देखो. इफ आई एम रिमेंबरिंग द करेक्ट सेक्शन, आई थिंक इट इज 165. क्या लिखा है, इफ यू कैन रीड इट लाउडली. और पूरा पूरा पढ़िए, ये तो हेडिंग है. सेक्शन 165 हम तसल्ली से करेंगे, एविडेंस एक्ट जो अगला सब्जेक्ट वही होगा शायद, करते हुए सर ये एक बार सर जस्ट प्रैक्टिकल बताना चाह रहा था सर, जो भंडारी इंडस्ट्रीज वाला केस था
उसमें सर यही वाला सेक्शन यूज हुआ था बड़ा वाइडली, क्योंकि उसमें जस्टिस मिड्डा ने काफी इंफॉर्मेशन मंगवाई थी। हाँ बिल्कुल, और ये बड़ा इम्पोर्टेंट सेक्शन भी है एविडेंस एक्ट का। हाँ जी सर, राइट। तो ये सेक्शन मैंने अभी आपके सामने इसलिए बोला क्योंकि जैसे मैं बार बार कह रहा हूं ना कि कोर्ट सावधान हो जाएगा, तो आपके मन में ये बात आ रही होगी कि सावधान होके भी कोर्ट करेगा क्या, राइट? तो यही करेगा, और ऐसी और भी शक्तियां हैं जो अभी नहीं एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन ये भी हो सकता है कि कोर्ट बाकी सबको शांत करके खुद ही सवाल पूछने लगे, क्योंकि वो कॉशियस है, क्योंकि वो सावधान है। नाउ यू गॉट माई पॉइंट, जो मैं बार बार कह रहा हूं ना कि कोर्ट विल बी मोर कॉशियस। तो मोर कॉशियस होके क्या करेगा कोर्ट? तो मोर कॉशियस होके कोर्ट खुद से भी क्वेश्चंस पूछना शुरू कर देगा, राइट? बिकॉज इट इज मोर कॉशियस। 165 का बहुत सारा यूज है। एक यूज ये भी है कि जैसे ही कोर्ट को लगा कि भाई ये तो बड़ा डिलेड FIR है, राइट, तो प्रोसिक्यूशन स्टोरी को सीधे डिसमिस तो वो नहीं करेगा, इट इज नॉट द सोल बेसिस फॉर डिसमिसल, लेकिन कोर्ट सावधान हो जाएगा, कोर्ट कॉशियस हो जाएगा। तो जो क्वेश्चंस जो वहां एडवोकेट्स पूछ रहे हैं, कोर्ट्स और तसल्ली के लिए खुद भी पूछना शुरू कर दे सकता है। द कोर्ट कैन इटसेल्फ स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस, क्योंकि कोर्ट को शक है ड्यू टू द डिले, क्योंकि कोर्ट कॉशियस है। कोर्ट अब सिर्फ कोर्ट रूम के आर्ग्यूमेंट्स के बेसिस पर नहीं, अपने भी कुछ सवाल पूछेगा अपनी तसल्ली के लिए। तो व्हेन आई से दैट द कोर्ट विल बिकम मोर कॉशियस, तो इसका मतलब कि बर्डन ऑफ प्रूफ बढ़ने वाला है पार्टी का जिसके लिए कोर्ट कॉशियस हो गया है। और बर्डन ऑफ प्रूफ कैसे बढ़ने वाला है कि सामने वाला वकील तो पूछता ही क्रॉस एग्जामिनेशन में, अब जज भी पूछेंगे, तो बढ़ गया ना बर्डन, बढ़ गया ना बर्डन। कहां भी इस क्वेश्चन में फारिग हो रहे थे, राइट, अब चार और पूछ लिए जाएंगे। तो दैट इज व्हाट आई एम सेइंग, राइट। मैं बड़ा लेमैन लैंग्वेज में ये समझाना चाहता हूं कॉन्सेप्ट, कि आप समझिए कि क्या यूज है जब मैं कहूं कि द कोर्ट बिकम्स कॉशियस। तो कोर्ट बिकम्स कॉशियस, देन कोर्ट विल डू मेनी थिंग्स ऑन इट्स ओन ऑल्सो नाउ, राइट, बिकॉज इट इज कॉशियस, राइट। एंड हियर द कोर्ट मे इनवोक इट्स पावर अंडर सेक्शन 165 इंडियन एविडेंस एक्ट, राइट। एनीवेज, तो आगे बढ़ते हैं। इफ देयर आर सफिशिएंट प्रूफ्स, इफ देयर आर सफिशिएंट प्रूफ्स फॉर एस्टैब्लिशिंग द गिल्ट ऑफ द अक्यूज्ड, इतने साक्ष्य हैं कि गिल्ट ऑफ अक्यूज्ड एस्टैब्लिश हो रहा है, राइट, देन अनएक्सप्लेन्ड डिले, माना कि विलंब है लेकिन उसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दी जा सकी है, तो कोई बात नहीं, विल नॉट एडवर्सली अफेक्ट द प्रोसिक्यूशन, ओनली द बर्डन ऑफ द कंप्लेनेंट विल बी टू हेवी, राइट, एंड इन व्हाट वे दैट द कंप्लेनेंट मे हिमसेल्फ गेट सब्जेक्टेड टू क्वेश्चंस फ्रॉम हूम, फ्रॉम द मैजिस्ट्रेट, फ्रॉम द कोर्ट। तो डिले ऑफ FIR के जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, इतने ही आपको याद रखने हैं। एग्जामिनेशन हॉल में बहुत लंबा ऐसे नहीं लिखना इस, राइट। तो यू हैव टू द पॉइंट आंसर्स नाउ, केस लॉ सजेस्ट कर दिया मैंने, तो मेरे ख्याल से अब हम आगे बढ़ते हैं। 154 इज फाइनली ओवर फॉर द क्लास। सेक्शन 155 में कुछ दम नहीं है, जल्दी करेंगे इसको। Non-cognizable offense का, we have already done this, right? अनधिकारिक रूप से तो कर ही चुके हैं, unofficially we have already done this. अब बस यहां करना है information, अपना बेयर एक्ट बना लेते हैं, इसको statute से पढ़ना ही नहीं। Information of non-cognizable offense is received. Information मिली है किस offense की? Non-cognizable की. The offense allegedly was committed within the local limits of the police station. और ये जो नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस है, कहां हुआ था? पुलिस स्टेशन के लोकल लिमिट्स में। अच्छा, गौर करना कि मैंने अभी तक जीरो FIR नहीं बताया है आपको, राइट, वो भी एक क्वेश्चन में है कहीं, क्योंकि इतना भी व्यापक कॉन्सेप्ट नहीं कि उसके लिए मैं क्लास दूं, राइट। जीरो FIR क्या है? व्हाट इज जीरो FIR? कि व्हेन देयर इज अ कॉग्नाइजेबल ऑफेंस, तो पहले प्रॉब्लम क्या होती थी
कि कंप्लेनेंट जब एक पुलिस स्टेशन जाता था वो कहते थे कि भई हमारी टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन में नहीं, आप वहां जाओ, वहां वाले वहां भेज देते थे, तो पिंग पोंग का बॉल बन जाता था बेचारा कंप्लेनेंट या इंफॉर्मेंट, राइट। अब है कि वेयर देयर इज इंफॉर्मेशन ऑफ कॉग्नाइजेबल ऑफेंस, जहां पे इंफॉर्मेशन दी जा रही है द पुलिस ऑफिसर हैज टू रजिस्टर इट, राइट, एंड देन दैट पुलिस ऑफिसर अपॉन फाइंडिंग इट आउट दैट इट रियली डजंट लाई विद इन हिज टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन मे रेफर द मैटर टू द ज्यूरिसडिक्शन द पुलिस स्टेशन हैविंग ज्यूरिसडिक्शन, वो खुद भेज देगा, राइट, कंप्लेनेंट को पिलर टू पोस्ट दौड़ाने के बजाय इट इज द ड्यूटी ऑफ द पुलिस ऑफिसर कि वो उस पुलिस स्टेशन का पता करे जिसका ज्यूरिसडिक्शन और भेज दे वहां पे, राइट। ये जो कॉन्सेप्ट है यही कॉन्सेप्ट है जीरो एफआईआर का, कि ऑफेंस हुआ है दिल्ली में लेकिन रिपोर्टिंग हो रही है शायद रांची में। आमतौर पर इसका सबसे बड़ा फायदा मिला क्राइम्स अगेंस्ट विमेन में विमेन को, राइट, और भी हो सकता है, राइट, जैसे एससी एसटी एक्ट में भी इट इज वेरी ऑब्वियस दैट अ पर्सन ऑफ वीकर सेक्शन और अ शेड्यूल्ड कास्ट पर्सन इन माय विलेज बीइंग इन माइनॉरिटी आल्सो एंड बीइंग डाउन ट्रॉडन सोशली डिसेबल्ड, राइट, मे नॉट डेयर टू रिपोर्ट अगेंस्ट मी इन द लोकल पुलिस स्टेशन where even the police officers are biased in my favor, right? हो सकता है गांव में किसी एससी के साथ किसी एसटी के मेंबर के साथ अपराध होता है और वो उस गांव में इसलिए नहीं रिपोर्ट कर पाएंगे क्योंकि वहां पर वर्चस्व है किसी फॉरवर्ड कास्ट का, तो क्या करेंगे, वो भागेंगे वहां से, they will run away, right? तो weaker sections को सबसे बड़ा फायदा इसका मिला है कि वो किसी भी और जगह जाकर जहां पर उनका माइंड फ्री ऑफ फियर है, जहां उन्हें लगता है कि यहां पर हम सेफ होंगे, रिपोर्ट कर सकते हैं, राइट। व्हाई शुड द इंफॉर्मेंट बी मेड टू रन फ्रॉम पिलर टू पोस्ट, व्हाई शुड द इंफॉर्मेंट बी पनिश्ड फॉर बीइंग एन इंफॉर्मेंट, ही इज रादर अ गुड सिटीजन, राइट, he may be an unconcerned person, not a victim, and still he has approached the police station to inform, and then you are harassing him ki yahan jao wahan jao wahan jao. aise mein kai jo public spirited log bhi honge wo sochenge chhodo yaar, aur yahi hua zyada log aaj ki date mein kisi bhi is tarah ke matters mein haath nahi dalna chahte ki kaun pachde mein padega, that's a single statement, kaun ye sab lega tension, तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि जीरो एफआईआर होगा भाई, राइट, तो यही है जीरो एफआईआर, इट इज अ ड्यूटी कास्ट अपॉन द पुलिस कि आप नहीं कहेंगे ना, कॉग्नाइजेबल ऑफेंस है तो आपको एफआईआर करनी पड़ेगी, राइट, बेशक आप इंक्वायरी कर लें थोड़ी ज्यूरिसडिक्शन वाली, पहले इंक्वायरी करके देख लें कि हमारी ज्यूरिसडिक्शन है कि नहीं है, नहीं है तो जिनकी है इंक्वायरी में पता चली क्या होगा आपको, क्योंकि आपके पास बेटर रिसोर्सेज हैं, इंफॉर्मेंट कहां कहां ढूंढता फिरेगा शहर का नक्शा लेके, राइट। और आपको भी एक बात बता दूं, कई बारी बड़ा आर्बिट्रेरली पुलिस स्टेशन का टेरिटोरियल लिमिट चेंज कर दिया जाता है, राइट, अभी पिछले महीने तक कुछ था, अचानक दो महीने बाद आपको पता चलेगा कुछ और हो गया, है पॉसिबल, बिल्कुल पॉसिबल है, राइट, कोर्ट चेंज हो जाते हैं कई बार, कोर्ट चेंज हो जाते हैं, पर्टिकुलर पुलिस स्टेशन से जो कोर्ट अटैच्ड है, आप गए वहां पता चला कि नहीं अभी 10 दिन पहले सर्कुलर आया है, अब कोर्ट हो गया द्वारका, आई हैव सफर्ड दिस, तो दिस इज डन बाय द एडमिनिस्ट्रेशन, राइट, हाउ विल आई नो दैट, दीज आर एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस रिगार्डिंग टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शंस, राइट, ये कोई लॉ नहीं है कि दैट आई मस्ट नो। तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि आपको एफआईआर लिखनी पड़ेगी, आप चाहे तो बेशक इंक्वायरी कर लें, अगर आपको शक है, इफ यू हैव डाउट कि दिस इज नॉट विद इन आवर टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन, तो कोई नहीं, आप कर लें थोड़ी इंक्वायरी, और इंक्वायरी के बाद जिस पुलिस स्टेशन का ज्यूरिसडिक्शन लगता हो आप इसे वहां भेज दें, राइट, और लेट देम डू द इन्वेस्टिगेशन,
और इन्फॉर्मेंट को इसकी सूचना दे दें, जस्ट गिव अ नोटिस टू द इन्फॉर्मेंट, राइट? यू नो टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन एक एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए बनाया गया है, राइट? इट इज मेंट फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस, राइट? बट जस्टिस शुड नॉट सफर एट द हैंड्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस. प्रशासनिक सुविधा के लिए न्याय असफल हो जाए, न्याय निष्फल हो जाए, ये नहीं है जरूरी. न्याय सर्वोपरि, तो जस्टिस कम्स फर्स्ट. तो ये सब एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस हैं, राइट? तो लेट द एडमिनिस्ट्रेशन हैंडल इट. वंस अ मैटर ऑफ कॉग्नाइजेबल ऑफेंस इज रिपोर्टेड टू द पुलिस स्टेशन, नाउ इट इज द ड्यूटी ऑफ द पुलिस स्टेशन आइदर टू लॉन्च एन इन्वेस्टिगेशन ऑन दैट बेसिस और टू सेंड इट टू द पुलिस स्टेशन हैविंग करेक्ट और एप्रोप्रिएट ज्यूरिसडिक्शन. दैट्स इट. आई होप दैट इज क्लियर. सो दैट इज जीरो एफआईआर. आई हैव फ्रेम्ड अ क्वेश्चन लेटर, तो वो कर लेंगे, उस पर भी एक जजमेंट है हमारे पास. सेक्शन 155 का बेयर एक्ट बना रहे थे, तो ऑफेंस उसके टेरिटोरियल लिमिट में हुआ है, तो ही शैल एंटर खुद से या आस्क अनदर पुलिस ऑफिसर, जो भी स्टेट गवर्नमेंट ने एक पर्टिकुलर रैंक का पुलिस ऑफिसर प्रेस्क्राइब किया होगा, टू एंटर द सब्सटेंस ऑफ द इंफॉर्मेशन इन द प्रेस्क्राइब बुक. गौर करोगे कि यहां पर सिर्फ उस इंफॉर्मेशन का सब्सटेंस लिखा जा रहा है, मतलब एक सारांश टाइप का, रिकॉर्ड नहीं किया जा रहा है, राइट? तो मतलब यहां पर सिर्फ सब्सटेंस लिख दिया कि जो इंफॉर्मेशन मिली नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस की, उसका सब्सटेंस लिख दिया. देयर आफ्टर ही शैल रेफर द इंफॉर्मेंट टू द मैजिस्ट्रेट हैविंग ज्यूरिसडिक्शन, और मैजिस्ट्रेट के पास रेफर कर देगा इंफॉर्मेंट को. इंफॉर्मेंट को कहेगा कि फला मैजिस्ट्रेट है जिनका ज्यूरिसडिक्शन है, आप स्वतंत्र है वहां जाने के लिए, ये लीजिए एनसीआर, ये लीजिए एनसीआर, नॉन कॉग्नाइजेबल रिपोर्ट, राइट? फिफ्थ पॉइंट है, नो पुलिस ऑफिसर शैल इन्वेस्टिगेट अ नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस. ये स्ट्रिक्ट प्रोहिबिशन बाय द स्टैट्यूट. स्टैट्यूट ने पूरी तरह से प्रतिबंध लगा रखा है कि कोई पुलिस अधिकारी इन्वेस्टिगेशन नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस में स्वतः तो नहीं ही करेगा, राइट? बट सिक्स पॉइंट में हम आते हैं, बट ही शैल इन्वेस्टिगेट सच ऑफेंस इफ द मैजिस्ट्रेट हैविंग पावर टू ट्राई, राइट, और कमिट, जिसके पास उस केस का ट्रायल का पावर हो या कमिट करने का, यानी जिसका ज्यूरिसडिक्शन हो, वो अगर उसे ऑर्डर करे पुलिस को, तो फिर पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, राइट? सो पावर टू ट्राई सच केस और कमिट सच केस फॉर ट्रायल गिव्स अ स्पेशल ऑर्डर फॉर डूइंग सो, राइट? सो समटाइम्स मैजिस्ट्रेट गिव्स दिस डायरेक्शन टू द पुलिस दैट इन स्पाइट ऑफ अ नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस हैविंग बीन कमिटेड, द मैजिस्ट्रेट ऑर्डर्स, राइट? But usually he does it only when this involves public interest, right? Only when this involves public interest. भाई public interest जहां पर हो वहां पर यह भी हो सकता है कि non cognizable offense का complainant complaint case बनाकर गया, private complaint, लेकिन PP उसमें आ गया. बता चुका हूं ना मैं, complaint case है, right? Non cognizable ही सही. क्या ये पॉसिबल है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर उसमें आ जाए? बिल्कुल, याद है हमारे नोट्स में है ये, पब्लिक इंटरेस्ट हो तो वही पब्लिक इंटरेस्ट की बात है. समथिंग शुड बी देयर, राइट, इन ऑर्डर टू अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ द मैजिस्ट्रेट टुवर्ड्स दिस. अदरवाइज नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस में व्हाई शुड द मैजिस्ट्रेट स्पेंड द रिसोर्सेज ऑफ द स्टेट? इट विल बी टू हेवी, राइट? When the police officer investigates a non-cognizable offense, dekh lo, when the police officer investigates a non-cognizable offense, then he shall have all the powers in respect of the investigation
जैसे कॉग्नाइजेबल केस में इन्वेस्टिगेट करता और उसके पास पावर्स होते, वैसे यहां भी एक्सेप्ट द पावर ऑफ अरेस्ट विदाउट वारंट। पावर ऑफ अरेस्ट विदाउट वारंट नहीं है, बाकी सारे पावर्स हैं। वैसे ही जैसे पुलिस तो जब इन्वेस्टिगेट करेगी तो अपने ऑफिस के कलर में ही करेगी, तो कॉग्नाइजेबल ऑफेंस के केस में जो उसके साथ पावर्स थे, वो अगर मैजिस्ट्रेट ने इसे नॉन कॉग्नाइजेबल में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कहा तो वही सारे पावर्स होंगे, बस एक पावर नहीं होगा कि अरेस्ट विदाउट वारंट नहीं कर पाएगा। अच्छा, अरेस्ट विदाउट वारंट नहीं कर पाएगा, मान ली बात, क्या सेक्शन 41A का नोटिस भेज सकता है, नोटिस फॉर अपीयरेंस? ये एक होमवर्क है एंड आनंद, दिस क्वेश्चन इज एक्चुअली मेंट फॉर यू ऑल्सो, यू विल आंसर दिस क्वेश्चन, आई नो यू आर द सीनियर मोस्ट अमंग ऑल ऑफ अस। थ्योरेटिकल आंसर तो यही है। अब आगे चलकर कहीं ये क्वेश्चन कभी उठ जाए कोर्ट में और कोर्ट कोई और जवाब दे तो प्लीज मेरे पास ना आना, ना शिकायत, लेकिन अभी थ्योरेटिकल आंसर एडवोकेट आनंद ने बिल्कुल सही दिया है कि 41A जो है ना इज अल्टरनेटिव ऑफ 41 ही, वो 41 का ही विकल्प है, राइट? आई यू गेटिंग माय पॉइंट? और 41A में भी अरेस्ट का प्रोविजन तो है ही, तो जहां पर अरेस्ट एक्सक्लूडेड है, 41 एक्सक्लूडेड है, तो उसी का कोरोलरी 41A भी एक्सक्लूडेड होगा। आई गेटिंग माय पॉइंट? तो 41 भी एक्सक्लूडेड है और 41A भी एक्सक्लूडेड है। आज तक का तो आंसर यही है, इन्होंने बिल्कुल सही कहा, कल का नहीं पता, राइट? जी। अगले पॉइंट पे आते हैं, इफ देर आर टू और मोर ऑफेंसेस इन द सेम केस, ये सब आप जानते हो लेकिन लिखना जरूरी है। If there are two or more offenses in the same case and at least one of those is cognizable, तो मिला के पूरा क्या कहा जाएगा? C plus NC is equal to always C. बस, तो वैसे केस में 155 will not apply. अब थोड़ा सा ना उल्टा पुल्टा चलेंगे हम, haphazard. 155 के बाद क्या पढ़ना चाहिए हमें, है ना? ले वो नहीं पढ़ेंगे, इसलिए मैंने डिस्क्लेमर दे भी दिया है, वकील है ना आप सारे बाद में कोई क्वेश्चन ना उठा दें, तो मैंने कह दिया भाई ये मेरा सीक्वेंस है, माय ओन सीक्वेंस, राइट? एक्सक्लेमेशन मार्क के साथ, विस्मयादि बोधक चिन्ह भी है, माय ओन सीक्वेंस, 157 प्लेस बिफोर 156, बल्कि 157 ही नहीं, 159 भी पहले पढ़ेंगे, फिर जाएंगे 156 पे, फिर मजा आएगा। आसान सा है, सूचना मिली है पुलिस ऑफिसर को या अन्यथा इंफॉर्मेशन रिसीव्ड बाय पुलिस ऑफिसर और अदरवाइज, याद है मैंने डिस्कस कर लिया आपसे कि इंफॉर्मेशन नहीं भी मिली है पुलिस को, राइट? तो भी क्या पुलिस एक्शन नहीं ले सकती? बिल्कुल ले सकती है, राइट? यहां पर जेनेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन वो खुद भी हो सकता है, तो और अदरवाइज इंफॉर्मेशन नहीं मिली, यही बैरियर लगा के चेकिंग कर रहा था या यही एक जनरल सर्च कर रहा था या इसने रेड किया, राइट? रेड ऐसे ही किया, टाइम टू टाइम रेड करते रहते हैं ना पुलिस वाले, ऐसे ही इसको यूपी और बिहार में औचक निरीक्षण बोला जाता है। डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट जो आपके रावत साहब हैं, एक डीएम रावत साहब बड़े प्रसिद्ध हैं, वीडियो सेवी डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट,
उत्तराखंड में, हरियाणा, पहले तो हरिद्वार में थे। हाँ हाँ दीपक रावत। तो ये क्या करते हैं, ये इनको कोई बताता थोड़ी है कि कुछ हो गया है, अचानक पहुंच जाते हैं, ठीक है, और हेलमेट वगैरह भी चेक कर लेते हैं कई बार, प्रोएक्टिव है, अतिशय सक्रिय जिला न्याय जो भी कह लें। तो इंफॉर्मेशन रिसीव्ड बाय पुलिस ऑफिसर और अदरवाइज, तो अदरवाइज राइट, इट जस्ट टंबल्ड अपॉन इट, ऐसे ही चेक कर रहे थे, निकल गया एक कॉग्नाइजेबल ऑफेंस, ठीक है राइट। सो इंफॉर्मेशन रिसीव्ड बाय पुलिस ऑफिसर और अदरवाइज ही हैज, या तो इंफॉर्मेशन मिली या अदरवाइज उसके पास शक करने का वाजिब कारण है। सो ही हैज रीजन टू सस्पेक्ट कमीशन ऑफ कॉग्नाइजेबल ऑफेंस राइट, विच इज एम्पावर्ड टू इन्वेस्टिगेट। तो उसके पास उचित कारण है ये संदेह करने का कि कोई संज्ञेय अपराध हुआ है, कोई कॉग्नाइजेबल ऑफेंस हुआ है, और मेरी शक्ति है उसमें इन्वेस्टिगेशन करने की। तो ऐसा शक होते ही वो क्या करेगा राइट, होते ही शैल फोर्थविथ, देखिए लिखा हुआ है फोर्थविथ को कैपिटल में लिखा, कोई टाइम फ्रेम नहीं फिक्स किया गया, नो टाइम फ्रेम हैज बीन फिक्स, इट जस्ट सेज फोर्थविथ, ही शैल फोर्थविथ सेंड अ रिपोर्ट ऑफ द कमीशन ऑफ ऑफेंस टू द मैजिस्ट्रेट हैविंग पावर टू टेक कॉग्नाइजेंस ऑफ सच ऑफेंस। मतलब जिस मैजिस्ट्रेट का ज्यूरिसडिक्शन होगा उस मैजिस्ट्रेट के पास तुरंत बिना अनावश्यक विलंब के, विदाउट अननेसेसरी डिले राइट, बट समटाइम्स देयर कैन बी डिले। याद है मैंने कहा था कि आपको किन बातों पे गौर करना चाहिए, क्रॉस एग्जामिनेशन के समय इस बात पे भी गौर करना चाहिए कि पुलिस ने मैजिस्ट्रेट के पास जब अकरेंस रिपोर्ट डिस्पैच किया तो कितनी देर में किया, जल्दी किया या देर से किया। देर से करने पर शक होता है कि कहीं पुलिस वाले ने कुछ फजिंग ना की हो, कहीं पुलिस वाले ने उसमें कुछ राइट, ये भी हो सकता है कि पुलिस वाले कंप्लेनेंट के आने के बाद कंप्लेनेंट को ही और प्रेशराइज कर रहे थे राइट, पता है यार लाल बाबू शर्मा के खिलाफ तुम कंप्लेन लिख रहे हो, सोचा है किसके बारे में कर रहे हो, पर कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा था कि कंप्लेंट आने के बाद पुलिस वाले लाल बाबू शर्मा को फोन करके बुला रहे थे कि सर आ जाइए दोनों पार्टी बैठ के आप आपस में जरा बात तय कर लीजिए। कई बार इन्हें पुलिस वाले ये सब भी खेल खेलने शुरू कर देते हैं राइट, और वहां जब बात ठन जाती है, जब नहीं होता है कोई, तो फिर इनको मजबूर होके भेजना पड़ता है मैजिस्ट्रेट। क्या डिले कहीं इस वजह से तो नहीं हो गया कि पुलिस वाला मांडवाली करा रहा था राइट, कि पुलिस वाला कहीं रिकंसिलिएशन में तो नहीं चला गया था, क्या कर रहा था। वेयर स्टैट्यूट इटसेल्फ वांट्स द पुलिस ऑफिसर टू डू सो, जैसे महिला थाना है तो महिला थाना बनाया ही गया था कि शुरू में कोशिश की जाएगी दोनों को मिलाने का राइट, लेकिन कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस के केस में आप मीडिएशन कैसे करा सकते हो, ऑफेंस में कैसे मीडिएशन हो सकता है भाई, एडीआर डिस्प्यूट होना चाहिए, अपराध और डिस्प्यूट दो अलग चीजें हैं, डिस्प्यूट इज ऑफ सिविल नेचर राइट। तो पता करना पड़ेगा डिले सिपाही जी क्यों हो गया, मैजिस्ट्रेट विल नाउ आस्क द क्वेश्चन व्हाई डिले, या क्रॉस एग्जामिनेशन में डिफेंस लॉयर पूछेगा डिले क्यों, समझाओ क्या कर रहे थे इस दौरान। तो रीजनेबल एक्सप्लेनेशन हैज टू बी गिवन फॉर द डिले राइट, तो फोर्थविथ होना चाहिए भाई, दिस इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द वेयर एक्ट राइट। सो ही शैल फोर्थविथ सेंड अ रिपोर्ट ऑफ द कमीशन ऑफ ऑफेंस टू द मैजिस्ट्रेट हैविंग पावर टू टेक कॉग्नाइजेंस ऑफ सच ऑफेंस। अगला है मैजिस्ट्रेट साहब को भेज दिया, अब यहां पर वो मैजिस्ट्रेट के निर्देशों की प्रतीक्षा नहीं करेगा, उसका काम भेजना और निकल पड़ना है राइट, उसके बाद वो स्वयं इन पर्सन राइट, या किसी अपने अधीनस्थ अधिकारी को, सबॉर्डिनेट ऑफिसर को डिप्यूट कर देगा। एक रैंक होता है सब इंस्पेक्टर का, अमूमन सभी स्टेट गवर्नमेंट्स ने एसआई को ही दिया हुआ है ये काम, कहीं कहीं हेड कांस्टेबल भी कर सकता है, तो देखना पड़ेगा कि वहां स्टेट गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया हुआ, तो उस सबॉर्डिनेट ऑफिसर को भी ये काम सौंपे या खुद भी कर सकता है, क्या कि वो खुद प्रोसीडिंग शुरू कर दे
राइट या किसी से करवा दे, ही शैल इन्वेस्टिगेट द फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस ऑफ द केस, राइट। तो वो क्या करेगा, इन्वेस्टिगेशन करेगा फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस ऑफ द केस, राइट। और उसके बाद क्या करेगा, जरूरी हुआ तो वो ऑफेंडर या जो एक्यूज्ड पर्सन है उसे ढूंढेगा और उसे गिरफ्तार करेगा, विल अरेस्ट, कॉग्नाइजेबल ऑफेंस हुआ है भाई, अगर जरूरत हुई तो सेक्शन 41 का पार इन्वोक करेगा, नहीं तो 41A का पार इन्वोक करेगा जो उसे ठीक लगे। लिख लिया, हैव यू रिटन। अब इसका प्रोवाइजो है, तो पहला प्रोवाइजो है इफ द इंफॉर्मेंट हैज नेम्ड द अक्यूज्ड, राइट, एंड इट अपीयर्स टू द पुलिस ऑफिसर दैट द केस इज नॉट ऑफ सीरियस नेचर, then he may not initiate investigation proceeding, ठीक है। एक तरफ 157 ने उसे ड्यूटी दी है, लेकिन वही एक पावर भी दिया है कि वो डिटरमाइन करेगा कि केस वाकई सीरियस नेचर का है या नहीं, राइट। यहां पर उसे कुछ डिस्क्रिशनरी पावर दिया गया कि वो देखेगा कि सीरियस नेचर का केस है या नहीं है। इफ इट अपीयर्स टू हिम दैट इट इज नॉट अ केस ऑफ सीरियस नेचर दो इट हैज सम एलिमेंट्स ऑफ कॉग्नाइजेबल ऑफेंस, हो सकता है सम एलिमेंट्स ऑफ कॉग्नाइजेबल ऑफेंस हैं, राइट, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सीरियस ऑफेंस ना हो और उस पर से कंपाउंडेबल नेचर का भी हो, राइट। एक तो उसमें पनिशमेंट कम हो या सिर्फ फाइन हो, राइट, और वो भी कंप्लीटली एस्टैब्लिश नहीं हो पा रहा, राइट। कुछ तत्व तो है कॉग्नाइजेबल ऑफेंस के, लेकिन ये भी लग रहा है कि शायद कॉग्नाइजेबल ऑफेंस का कहीं छद्मवेश तो नहीं दे दिया गया है। कभी कभी जो हमारे आपस के डिफरेंसेस होते हैं उनमें हो सकता है कि कुछ रंग कॉग्नाइजेबल ऑफेंस का हो, राइट, लेकिन वो सीरियस नेचर का ना हो। अब जैसे दो भाई आपस में लड़ गए, एक ही घर में रहते थे, तो ऊपर नीचे फ्लोर पे लड़ाई हो गई तो ठीक ठाक मारपीट भी होगी दोनों के बीच में। अब ये ठीक ठाक वाली मारपीट वैसे देखा जाए तो अगर पड़ोसी के साथ कर लो तो सीरियस नेचर हो जाता है कि आप समाज के लिए बड़ा खतरनाक टाइप के आदमी हैं, यू सीम टू बी अ डेंजरस फेलो प्राउलिंग अराउंड, राइट, कि किसी किसी को पीटते रहते हैं, किसी किसी का ग्रीवियस हर्ट भी कर देते हैं। लेकिन दो भाइयों की लड़ाई है, होगा उसमें कुछ कॉग्नाइजेबल सा कुछ हो गया होगा, राइट। जैसे छोटे भाई ने गुस्से में आके बड़े भाई का टीवी तोड़ दिया, तो देखा जाए तो अगर पड़ोसी घर में घुस के टीवी तोड़े तो बड़ा सीरियस क्राइम हो जाता है, नहीं, हाउस ट्रेसपास हो जाता है, उस पर से घर में आके तुम सामान भी तोड़ रहे हो, राइट। लेकिन भाई ने तोड़ दिया, ये उतना सीरियस है नहीं, कॉन्सिक्वेंस बेशक सीरियस हुआ होगा लेकिन है। या ये भी हो सकता है कि भाई ने जाके भाई के घर से कि मेरे पैसे ला नहीं तो मैं ये उठा के ले जा रहा हूं, जो शायद वो किसी और के घर में नहीं कर पाता कभी, पैसा वसूलने शायद मैं किसी के घर जाऊं इतनी हिम्मत नहीं होगी कि मैं उसके घर में घुस के कुछ कर लूं, भाई के घर में कर सकता हूं, राइट। थोड़ा सा डर कम रहता है क्योंकि बचपन से ही ये हरकतें चल रही होती हैं, तो चलेगा अंदर, ठीक है ना, उसको धक्का भी दिया, उसको पीट भी दिया, भाभी भी बीच में आके उनको भी धक्का दे दिया, ठीक है, उठा के लेके चल पड़े, क्यों आपस में डिफरेंसेस हैं, मेरी माँ के गहने छीन लिए, ये भी हो सकता है। ये सारी कहानियां मैंने देखी हुई है, सुनी हुई है, इसलिए कह रहा हूं। भाई ने इसलिए भाभी के गले से जेवर खींच लिया कि मेरी माँ ने आपको दिया था शादी पे, आप मेरी माँ की इज्जत नहीं करते हो, मेरी माँ अब नहीं रही है, ये मैं गहने ले जाऊंगा, खुद ही बन गया कस्टोडियन अपनी माँ के गहनों का। कहां जान रहा है कि भैया लॉ में ऐसा है कि वंस अ थिंग इज गिफ्टेड तो ओनर अब भाभी है, भाभी चाहे तो बड़ा सीरियस ऑफेंस का यहाँ पे क्राइम, रॉबरी हो गया ये, राइट। लेकिन आपको कहानी सुन के भी हंसी आ रही है,
पुलिस वाले को भी यही लगता है, उसको लगता है कहां भाई भाभी इनका एक त्रिकोणीय झगड़ा, राइट, सुलझ जाए तो बेहतर है। तो जब उसे लगता है कि इट्स नॉट ऑफ सीरियस नेचर, कोशिश भी करता है कि क्या लड़ रहे भैया घर जाओ, राइट, मैं उस केसेस की बात कर रहा हूँ। सर आई हैव वन क्वेश्चन, सर जो 498 इज अ कॉग्निजिबल ऑफेंस, बट उसमें सीएडब्ल्यू सेल कोई एफआईआर लॉज नहीं करती है कभी भी? हाँ, पहले तो वो आपस में मेडिएशन कराने की कोशिश करती है, उसे लगता है कि ये नॉर्मल वेयर एंड टियर है पति पत्नी के बीच का, दो अलग अलग घरों से आए हुए हैं, अलग अलग फैमिली बैकग्राउंड से, तो क्या पता कि आपस में सुलह हो ही जाए, सेविंग द मैरिज। बट सर उसमें अगर इफ जो हस्बैंड है वो थ्रेटन करता है सम वीडियोग्राफ्स को लेकर, उसके पास कुछ वीडियोस ऐसी हैं प्राइवेट मोमेंट्स, देन उस केस पे भी नहीं कुछ एक्शन लिया जाता? नहीं, जब सीएडब्ल्यू में जब नहीं हो पाता है दोनों के बीच सुलह, तो अंत में सीएडब्ल्यू वाले ही एफआईआर बना के डाल देते हैं। सर बट इन माय केस ऐसा हुआ है कि नहीं किया गया? या आपका सीएडब्ल्यू वाला कुछ गलत कर रहा है फिर? उसे तो करना है, हालांकि पिछले 2-3 सालों से बहुत लोग बहुत कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन सीएडब्ल्यू का तो यही काम ही है, एक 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 स्टेज के बाद वो एफआईआर बना देते हैं। वो सर अब फैमिली पिक्चर पॉलिश कर दी गई है उसमें, क्या सितंबर 19th में जो फैमिली वेलफेयर है वो अबॉलिश कर दी गई है, बिकॉज उसमें सर पुलिस वाले ना 2-2 साल तक ले रहे थे और अनड्यूली केस को वहीं रहने देते थे। वही मैं कह रहा हूँ ना कि पिछले 2-3 सालों में ऐसा खूब हुआ है। हाँ जी बिल्कुल सर, बहुत डिले हुआ है और हर जगह ही डिले होता है, हर जगह यूपी में जल्दी हो जाता है। हाँ, वो जल्दी एफआईआर कर लेते हैं। हाँ, बिहार में भी, बिहार का पता नहीं, हाँ वहां में भी जल्दी कर लेते हैं। तो इसलिए ये मतलब ये एक डिफेक्ट है पुलिस के पार्ट में। बट सर उसमें कोई रेमेडी भी तो होगी इफ दे आर नॉट टेकिंग एक्शन अगेंस्ट द हस्बैंड? सबसे बड़ा हाई कोर्ट है ही रेमेडी आपके पास, क्लाइंट अगर पैसा दे रहा है तो हाई कोर्ट चले जाइए। सर अगर सारे क्लाइंट्स के पैसे के लिए काम करेंगे तो बेचारे गरीब लोग तो मर ही जाएंगे। तो फिर मुफ्त में चले जाइए। मुफ्त में भी जाया जा सकता है, प्रो बोनो सर्विसेज। प्रो बोनो तो अब हम लोग बाउंड भी तो है जी सर। हाँ, प्रो बोनो तो करना पड़ेगा सर, आई एम डूइंग द प्रो बोनो केस, इसीलिए मैं पूछ। तो आई रियली सैल्यूट योर एफर्ट्स, आई अप्रिशिएट योर एफर्ट्स, और आप और एफर्ट्स लगाएं, लेकिन इसमें हो यही सकता है कि आप रिट ज्यूरिसडिक्शन में ही जाएं, और तो कोई उपाय है नहीं आपके पास, देयर इज नो वे आउट। कि पुलिस वाले ही अगर काम ना कर रहे हो, राइट, या फिर अगर अभी तक एफआईआर नहीं हुआ है तो यू कैन एक्सप्लोर द मैजिस्ट्रेट कोर्ट्स आल्सो। डीवी में भी जा सकते हैं सर, अगर वो वायलेंस का कोई केस बन रहा है। वो तो अल्टरनेटिव हो गया, दैट इज एन अल्टरनेटिव। एनीवेज, तो हम डिस्कशन को आगे ले जाते हैं। तो मेरा बस ये कहना था कि क्या ये हो सकता है कि कभी कभी पुलिस को लगे कि कुछ मामले सीरियस नहीं है, उसमें कॉग्नाइजेबल ऑफेंस के एलिमेंट्स होते हैं, लेकिन और जो दूसरे एलिमेंट्स होते हैं जिसकी वजह से वो उसका सीरियसनेस कम हो जाता है, राइट, लाइक जस्ट नाउ आई टोल्ड यू कि स्नैचिंग ज्वेलरी फ्रॉम माय ब्रदर, राइट, मे नॉट बी सो सीरियस एन ऑफेंस एज ए स्नैचिंग समथिंग ऑफ लेसर वैल्यू फ्रॉम माय नेबर, राइट, द फॉर्मर appears to be robbery, true, appears to be robbery, right, but the latter is robbery, technically the former is also robbery, but then prima facie not a reasonable person would ever consider this of serious nature unless and until it becomes more serious in future, becomes more frequent in future, right, till then it will be considered more a family matter, more a family dispute, the genesis of this is a family dispute, right, maa ke gehne, maa ab nahi hai aur tum maa ko nahi rakhte the, maa ko hamesha main rakhta tha, gehna main rakhu, theek hai,
इसलिए बड़े हक के साथ एक भाई दूसरे का गहना छीन के जा रहा है, जैसे बचपन में बिस्किट छीन लिया करता था। आदत वही रह गई, इसकी इतनी हिम्मत ना होती किसी और से यही चेन छीनने की। यहां हिम्मत बढ़ गई क्योंकि वो खुद भी नहीं दिमाग में सोच रहा कि वाकई ये इस हद तक जाएगा कि मेरे पे लूट का केस बन जाए। Are you getting my point? Right. तो ऐसे केसेस पुलिस वाले समझ जाते हैं कि अच्छा इन केसेस में सीरियस नेचर का कुछ नहीं है, इसमें कॉग्नाइजेबल ऑफेंस के एलिमेंट्स तो जरूर लग रहे हैं लेकिन इट इज नॉट अ वेरी सीरियस नेचर। तो वो क्या करेगा, वो सीधा कह देगा मैं नहीं करूंगा इन्वेस्टिगेट, और उसकी ये ड्यूटी बनती है कि वो इन्फॉर्मेंट को बता दे कि हम नहीं कर रहे इन्वेस्टिगेट। राइट, आर यू गेटिंग माई पॉइंट? अब यहीं पर काम आता है सेक्शन 159। सेक्शन 159 का यही काम है। क्या काम है? वो जो अकरेंस रिपोर्ट ने भेजा था ना, वो तो भेजा ही है पुलिस वाले ने, चाहे उसे सीरियस लगे या ना लगे। अकरेंस रिपोर्ट तो मैजिस्ट्रेट को भेजना ही, लेकिन अकरेंस रिपोर्ट भेजने के बाद और थोड़ा उसमें इन्वेस्टिगेशन करने के बाद, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करने के बाद, और ललिता कुमारी केस के बाद तो कुछ केसेस में प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करनी ही करनी, तो करने के बाद उसे लगा कि ये सीरियस नहीं है मामला, उसने इन्वेस्टिगेशन के लिए मना कर दिया। राइट, तो जिन केसेस में पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन मना कर देते हैं इवन दो देर इज कॉग्नाइजेबल ऑफेंस, वहीं पर मैजिस्ट्रेट उन्हें राइट इन्वेस्टिगेशन करने की डायरेक्शन दे सकता है अंडर सेक्शन 159। राइट, वहीं पर मैजिस्ट्रेट क्या कर सकता है, उन्हें डायरेक्शन दे सकता है टू इन्वेस्टिगेट अंडर सेक्शन 159। या ये भी हो सकता है कि मैजिस्ट्रेट को लगे कि पुलिस वालों को सीरियस नहीं लगा है, तो जरा एक बार प्रिलिमिनरी इंक्वायरी हम ही करके देख लेते हैं, या अपने सबॉर्डिनेट से जरा करवा के देख लेता हूं, अगर तो प्रिलिमिनरी इंक्वायरी के बाद लगेगा कि हाँ कुछ है इसमें, तो या तो इसे हम आगे खुद ही ले चलेंगे जैसे कि कंप्लेंट केस होता है, अगर कंप्लेनेंट हमारे सामने आ गया है तो, और नहीं तो पुलिस को डायरेक्शन दे देंगे। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो कई बार ऐसा भी होता है कि द मैजिस्ट्रेट मे इंस्टेड ऑफ डायरेक्टिंग द पुलिस टू इन्वेस्टिगेट डिसाइड टू डू प्रिलिमिनरी इंक्वायरी हिमसेल्फ और कॉज इट टू बी डन बाय सम सबॉर्डिनेट मैजिस्ट्रेट। राइट, एंड आफ्टर डूइंग द इंक्वायरी may give direction to the police to investigate or may not, rather dismiss the case. क्या पता the magistrate also concurs with the police. Police को भी serious नहीं लगा था, magistrate को भी लगा serious नहीं, dismiss. 159 के तहत magistrate उसे dismiss भी कर सकता है। तो गौर कीजिएगा कि 159 magistrate को कोई व्यापक शक्तियां नहीं देता है, does not give wide powers. Limited power है direction of investigation का, investigation का निर्देश देने का सीमित शक्ति है मैजिस्ट्रेट का। कितना भर? जहां पुलिस ने मना कर दिया वहां मैजिस्ट्रेट अंडर 159, इन्वेस्टिगेशन करने से मना कर दिया तो मैजिस्ट्रेट अपना पावर 159 का इस्तेमाल कर सकता है। जहां एफआईआर ही लेने से मना कर दिया, जहां एफआईआर लेने से मना कर दिया वहां अकरेंस रिपोर्ट भी नहीं भेजा होगा, और जब तक अकरेंस रिपोर्ट मैजिस्ट्रेट के पास आएगा नहीं 159 लगेगा नहीं। राइट, फिर वहां पर द कंप्लेनेंट हैज टू अप्रोच द मैजिस्ट्रेट सेक्शन 156 के तहत। राइट, तो वो एकदम दूसरा सिचुएशन है। व्हाट माय पॉइंट? बड़ा अच्छा, बड़ा प्यारा सा 157 रेड विद 159। राइट, इसको वैसे ही पढ़ेंगे और डिस्टिंग्विश करेंगे कि 159 में इन्वेस्टिगेशन का जो डायरेक्शन है और 156 सबसेक्शन 3 में जो इन्वेस्टिगेशन का डायरेक्शन है वो कैसे डिफरेंट है। एक तो डिफरेंस आपके समझ में भी आ ही गया होगा। राइट, तो प्रोविजो में इफ द इंफॉर्मेंट हैज नेम्ड द अक्यूज्ड एंड इट अपीयर्स टू द पुलिस ऑफिसर दैट द केस इज नॉट ऑफ सीरियस नेचर देन ही मे नॉट इनिशिएट इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग।
शर्त यहां पर है कि नेम्ड दी अक्यूज्ड, अक्यूज्ड का नाम भी दिया है राइट लेकिन एक ड्यूटी भी दे दी है. इन सच केस द पुलिस ऑफिसर मस्ट नोटिफाई द इंफॉर्मेंट दैट ही वुड नॉट इन्वेस्टिगेट और कॉज इट टू बी इन्वेस्टिगेटेड. यहां पर नोटिफाई भी करना पड़ेगा, सूचित भी करना पड़ेगा कि जो मैं नहीं कर रहा इन्वेस्टिगेट, ना करूंगा, ना करवाऊंगा राइट. तभी तो कंप्लेनेंट अपने दूसरे रास्ते ढूंढेगा. क्या पता तब कंप्लेनेंट डिसाइड करे कि मैं चला जाऊं मैजिस्ट्रेट के पास राइट. तो नोटिफाई करना है. अगला प्रोविजो है दूसरा प्रोविजो, इसमें दो प्रोविजो है. इफ इट अपीयर्स टू द पुलिस ऑफिसर दैट देर इज नो सफिशियंट ग्राउंड फॉर एंटरिंग ऑन एन इन्वेस्टिगेशन राइट. यहां पर पहला था कि उसे केस ही सीरियस नहीं लग रहा था, दूसरा है कि सुनने में तो सीरियस लग रहा है लेकिन ग्राउंड है ही नहीं कि इसमें मैं मूव करूं. सुन के ही लग रहा है आदमी बातें तो बड़ी बड़ी बोल रहा है राइट. कंप्लेनेंट ने आकर तो जख्म तो ऐसे ऐसे सुनाए हैं कि मतलब इसमें अब तक इसको मर जाना चाहिए था ठीक है, लेकिन कुछ और सपोर्ट में है नहीं. अब जैसे कि कोई आके कह रहा है कि उसने मुझे मारा, मेरे कान से खून बहने लगा राइट, नाक से खून बहने लगा और मेडिकल रिपोर्ट वगैरह कुछ है ही नहीं. अरे तुम्हारे कान से खून बहा तो डॉक्टर के पास क्यों नहीं गया राइट. और वो भी कान धो के आ गया कि हम भी खून ना देख पाए. व्हाट माय पॉइंट. तो बोली नहीं है ऐसी बातें. 498A के केस में भी कई महिलाएं यहां तक बोल जाती हैं कि अबॉर्शन करा दिया मेरा जबरदस्ती राइट. तो वहां पे कुछ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स भी दीजिए या बताइए कहां पे हुआ था अबॉर्शन राइट. तो कहा कि नहीं मुझे पता नहीं चला, गाड़ी तेज तेज चला के वहां ले गए थे, मुझे पता ही नहीं चला कौन से हॉस्पिटल में मैं गई थी. क्या होगा भाई, हाउ कैन वी बिलीव यू राइट. कुछ तो ऐसा बोले आपकी जो बिलीवेबल सा लगे. सफिशियंट ग्राउंड ही नहीं, सुनकर कहानी कहानी लग रही. सो वेयर इट अपीयर्स टू द पुलिस ऑफिसर दैट देयर इज नो सफिशियंट ग्राउंड, या फिर पुलिस ऑफिसर को साफ लग रहा है कि यह सिविल नेचर का केस है. दो दोस्तों के बीच लड़ाई हो गई, एक ने दूसरे को पहले दिया था फ्रेंडली लोन राइट. अब लोन ना चुका पाने की स्थिति में या अमाउंट पे कोई विवाद हो गया, दूसरा दोस्त कहता है ब्याज तुरे इतना दे दिया, ब्याज मैंने इतना ले लिया, लेकर डिस्प्यूट हो गया और इसीलिए 406 का केस बना दिया एक ने राइट. तो ये सब देख के ना लग जाता है पुलिस वालों को, बिल्डर ने सही टाइम पर आपको फ्लैट नहीं दिया, बस इसी बात का गुस्सा है, चले आए एफआईआर करने के लिए. जबकि कुछ भी नहीं, आपने एलिगेशंस में कहीं कुछ नहीं लिखा, ना कुछ ऐसी बात बताई जिससे कि लगे कि बिल्डर ने डाइवर्जन ऑफ फंड किया हो, बिल्डर ने साइफनिंग ऑफ फंड्स किया हो, बिल्डर ने आपको चीट किया हो, कुछ नहीं. साफ साफ सीधी बात है कि ऑन अ पर्टिकुलर डेट द बिल्डर वाज सपोज्ड टू हैंड ओवर द पोजेशन एंड ही कुड नॉट, दैट्स इट, दैट इज द ओनली डिस्प्यूट राइट, विच इज ऑल्सो मैनिफेस्ट इन द कम्युनिकेशन बिटवीन यू एंड द बिल्डर दैट यू डिमांडेड मनी बैक. The builder said, we won't give money, but we will give you a flat. If you wish, we can give you a 3 BHK flat rather. यहां तक कि builder का email आया हुआ है कि सर थोड़ा मजबूरी समझिए, lockdown की वजह से काम नहीं हो पाया. अब इन सब में कहां है criminal angle? तो अब इसी को आप अगर criminal disguise में लेकर आते हैं, the camouflage of criminality, और आकर आप police के पास आएंगे तो police will see through it, right? It will see through it. And then, the police will hold that it doesn't have sufficient grounds. Except your bare allegations, there are no sufficient grounds on the basis of which they should take a decision of entering on an investigation. So, क्यों करें हम investigate? Right. So, इसलिए police ने due to lack of, due to absence of sufficient grounds मना कर दिया investigation करने से. यहाँ पे police को अब क्या करना है? Notify करना है. It is the duty of the police officer to notify the complainant that we are not doing your case. We are not investigating and why we aren't doing so. That we don't find any sufficient ground over. Halanki reason dena zaruri nahi hai. Sidha mana karte hain. Jao jo magistrate ke paas jao. Sidha kaha. Right. Is surat mein bhi, agar magistrate ko laga ki police ka denial sahi nahi tha. Ho sakta hai, isi narrative ko padke
मैजिस्ट्रेट को लग जाए कि सफिशिएंट ग्राउंड है, हो सकता है पुलिस को लग रहा था नहीं है सफिशिएंट ग्राउंड, मैजिस्ट्रेट को लग जाए, तो फिर मैजिस्ट्रेट विल ऑर्डर द पुलिस टू इन्वेस्टिगेट, द मैजिस्ट्रेट विल गिव डायरेक्शन टू द पुलिस टू इन्वेस्टिगेट। सुओ मोटू भी दे सकता है, राइट मैजिस्ट्रेट को यह भी तो बताया गया होगा कि द पुलिस इज नॉट इन्वेस्टिगेटिंग, पुलिस खुद बताती, रीजन लिख के देना पड़ता है ना, नथिंग कैन बी डन अनरीजनेबली, तो मैजिस्ट्रेट के सामने पुलिस ने खुद रीजन लिख कर दिया है कि हम क्यों सोच रहे हैं कि नहीं इन्वेस्टिगेट करें, तो मैजिस्ट्रेट थोड़ा सा अपना जुडिशियल माइंड वहां लगाएगा, या तो थोड़ी सी प्रिलिमिनरी इंक्वायरी कर ले और उसे लगता है कि सफिशियंट ग्राउंड है तो अंडर सेक्शन 159 द मैजिस्ट्रेट कैन ऑर्डर द पुलिस टू डायरेक्ट द पुलिस टू डू द इन्वेस्टिगेशन, राइट। इन्फॉर्म कर देते हैं, हालांकि इसकी नौबत हम ही लोग नहीं आने देते हैं, क्लाइंट ही 36 बार कॉल कर लेता है पुलिस वाले को, ठीक है ना। आईओ का फोन नंबर तो मिल ही जाता है कंप्लेनेंट को, और अच्छी वेबसाइट पे आ जाता है अब तो कि कौन आईओ दिया गया है आपके केस को, आप उसे कांटेक्ट कर ले, राइट। ही मे नोटिफाई, मतलब ही शुड नोटिफाई, अब ये नहीं लिखा हुआ है कि ही शुड नोटिफाई बाय गोइंग टू द क्लाइंट्स हाउस ओवर अ कप ऑफ टी, अरोड़ा जी नहीं कर रहे आपका इन्वेस्टिगेट हम, ठीक है। उसे भी पता है कि कंप्लेनेंट कांटेक्ट करेगा ही, और अगर दो चार पांच दिनों तक या कई दिनों तक कंप्लेनेंट वाकई ना कांटेक्ट करे तो ये फुली फॉर्म करते हैं, ये फोन दे एक्चुअली कॉल, एक बार मौका तो दें उनको, कॉल करते हैं एक बार तो दूसरी पार्टी को बुलाते तो है ही फोन पे, ऑलवेज रिमेंबर, एक बार वो दूसरी पार्टी को फोन करते जरूर है, राइट। हल्का सा उसी में उनको पता चल जाता है कि मामला क्या है और फिर वो नहीं करते हैं, राइट। चलिए तो नाइन्थ है, इफ द इंफॉर्मेशन ऑफ रेप, रेप केस के लिए थोड़ा सा स्पेशल प्रोविजन है यहां पर, रेप इज रिसीव्ड एंड द पुलिस इनिशिएट्स इन्वेस्टिगेशन, राइट, तो फिर शर्त क्या है कि विक्टिम से जो वो पूछेगा, राइट, स्टेटमेंट लेगा, वो उसके घर पे होना चाहिए या उसके चयन किए हुए से स्थान पर, एट अ प्लेस ऑफ हर चॉइस, राइट, घर पे जहां वो कहे, और यथासंभव विमेन पुलिस ऑफिसर होनी चाहिए, प्लस उस महिला के माता पिता या संरक्षक गार्डियन या निकट संबंधी, या नहीं तो फिर कोई नहीं है तो कोई सोशल वर्कर ऑफ द लोकैलिटी, इनकी उपस्थिति आवश्यक है, राइट, इनकी प्रेजेंस जरूरी है। आई थिंक वी हैव डन दिस, आज का लास्ट पैराग्राफ यही रहेगा, एनालिसिस ये देख लिया, एज फार एज प्रैक्टिकेबल बाय वुमन पुलिस ऑफिसर, प्लस कंपल्सरी है कि पेरेंट्स या गार्डियन या नियर रिलेटिव या सोशल वर्कर तो होगा ही, कोई ना कोई एनजीओ वाले तो होंगे, उनकी प्रेजेंस में ही क्वेश्चनिंग हो रेप विक्टिम्स का, राइट। एनालिसिस फर्स्ट पॉइंट लिखें, लिख लिया एनालिसिस का पहला पॉइंट, दिस सेक्शन रिक्वायर्स इमीडिएट इंटीमेशन ऑफ, दिस सेक्शन रिक्वायर्स इमीडिएट इंटीमेशन ऑफ एवरी कंप्लेंट और इंफॉर्मेशन, एवरी कंप्लेंट और इंफॉर्मेशन of the commission of cognizable offense के होने की सूचना to the magistrate having jurisdiction,
इमीडिएट, फोर्थविथ वर्ड को यहां पर लिखा है इमीडिएट. राइट, तो मैजिस्ट्रेट साहब के पास क्यों भेजा है? कि ताकि मैजिस्ट्रेट कुछ एप्रोप्रिएट डायरेक्शन अगर देना चाहे तो दे दें. सो द मैजिस्ट्रेट हैज द पावर टू गिव एप्रोप्रिएट डायरेक्शन अंडर सेक्शन 159. लेकिन एक बात बता दूं, एप्रोप्रिएट डायरेक्शन में पहला इन्वेस्टिगेशन अभी रोक दो, पहले मैं इंक्वायरी करूंगा, नहीं दे सकते. आप इंक्वायरी करना है आपका मन करिए, आप उसको रोक नहीं सकते इन्वेस्टिगेशन से अंडर 159. दूसरा, आप उसे यह नहीं बता सकते इन्वेस्टिगेशन कैसे करो. राइट, कहां करो, कब करो, किस तरीके से करो, क्या प्रक्रियाएं अपनाओ करने के लिए. राइट, ये सब नहीं कह सकते आप. यू कैनॉट गाइड हिम एज टू हाउ ही शुड इन्वेस्टिगेट. यू कैनॉट स्टॉप हिम फ्रॉम इन्वेस्टिगेटिंग. दैट इज द प्रेरोगेटिव ऑफ द पुलिस ऑफिसर. राइट, वो पुलिस ऑफिसर का विशेष अधिकार है, वो करेगा. ठीक है, तो इसलिए 159 में ये वाले डायरेक्शंस नहीं दिए जा सकते. तो मतलब डायरेक्शंस का एक ही उद्देश्य है कि जहां पर पुलिस को इन्वेस्टिगेशन में व्यवधान आता हो, कहीं रुकावट आती हो, सिलवटें हो, क्रीजेस पड़ रही हो, तो आप आयरन लेके आइए, क्रीज हटाइए. एज लॉर्ड डेनिंग वुड से, आयरनिंग आउट द क्रीजेस, आपका ये काम है. कि भाई पुलिस वालों के सामने अगर क्रीजेस हैं, राइट, उनका पथ अगर थोड़ा सा अनड्यूलेटेड है, तो आप उस पथ को समतल बना दीजिए, स्मूथन द इन्वेस्टिगेशन. इसलिए 159 दिया गया. भाई ये इंक्वायरी का स्टेज तो है नहीं एक्चुअली, चार्जशीट तो आएगा तब ना इंक्वायरी एक्चुअली होगी, तो प्रिलिमिनरी इंक्वायरी का स्टेज. राइट, ना ये ट्रायल का स्टेज है. 159 में माना कि वो मैजिस्ट्रेट है, लेकिन स्टेज इन्वेस्टिगेशन का है, तो इन्वेस्टिगेशन इज द डोमिनेंट थिंग देयर. द इन्वेस्टिगेशन इज द डोमिनेंट थिंग. राइट, और चैप्टर इन्वेस्टिगेशन का है, जिसका मतलब माना कि शक्ति मैजिस्ट्रेट की है, लेकिन सहूलियत इन्वेस्टिगेशन को मिलनी चाहिए. Is that clear? Harmonious construction? We'll stop here. We'll resume the discussion tomorrow. Have a great evening. Good night. Good night. Okay, thank you, sir. Good night, sir. Thank you, sir.